السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا اثم عليه ان الله غفور ان الله غفور رحيم. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد و ثنا تعریف توصیف عظمت و بزرگی اللہ رب العزت کے لیے لاکھ اور ذمہ ہے جس کے فضل و احسان سے آج کی اس مجلس میں ہم جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ اس مجلس کو ہمارے لیے خیر و برکت والی مجلس بنا دے. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن کی برکتوں سے ہمارے دلوں کو منور کر دے, ہمارے سینوں کو اللہ رب العالمین اپنے دین کے علم سے بھر دے. اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن پڑھنے والا, قرآن سمجھنے والا, قرآن پر عمل کرنے والا اور قرآن کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والا, قرآن مجید کو اپنی دعوت کا بنیاد بنانے والا بنا دے. سورہ بقرہ کی تفسیر کا سلسلہ شروع ہے. آیت نمبر 172 تک کے ہم نے تفسیر دیکھی تھی اور اس سے پہلی والی آیت میں اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, زمین پر اللہ تعالیٰ نے جو پاک اور حلال چیزیں رکھی ہیں وہ کھاؤ. ایمان والے کو ایمان کی طرف دعوت دیتے ہوئے اللہ رب العالمین نے اس سے پہلے والی آیت میں, آیت نمبر 173 سے آج کی تفسیر کا سلسلہ ہم کو شروع کرنا ہے, اس سے پہلے والی آیت میں اللہ رب العالمین نے ہم کو حکم دیا. اللہ رب العالمین نے کہا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تم حلال اور پاک چیزیں کھاؤ. اللہ تعالیٰ نے حلال اور پاک چیزوں کے کھانے کا حکم دیا. اس کے بعد فوراً آیت میں اللہ رب العالمین یہ بتا رہے ہیں کہ کون سی چیزیں تم پر حرام ہیں. اس کا پہلا ہے کہ بھائی اللہ رب العالمین نے قیامت تک کے سارے لوگوں کو کہا گیا ہے, کہا ہے کہ تم حلال کھاؤ پاک چیزیں کھاؤ. اور ایک خاص پس منظر ان آیتوں کا یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے جب یہ قرآن نازل کیا تو جو اس قرآن کے اولین مخاطب تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ لوگ جنہوں نے جن سے اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے قرآن مجید میں خطاب کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو مشرکین تھے, کفار تھے, وہ ان کا معاملہ یہ تھا کہ وہ بہت ساری ایسی چیزیں جو اللہ نے حلال کی بھی تھی اس کو حرام مانتے تھے اور وہ نہیں کھاتے تھے, اور بہت ساری ایسی چیزیں جو اللہ رب العالمین نے حرام کی بھی تھی اس کو حلال کرتے تھے. تو خاص ان کے پس منظر میں یہ بات نازل تھی کہ انہوں نے حلال حرام کا اختیار اپنے ہاتھوں میں لیا ہوا تھا, کی طرف سے اتاری ہوئی کسی شریعت کے. انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما اهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا اثم عليه ان الله غفور رحيم. اللہ رب العالمین نے ان آیتوں میں یہ بتایا ہے کہ ایمان والے بندوں کے لیے کون کون سی چیزیں حرام کی گئی ہیں. اس سے پہلے والی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ کون کون سی چیزیں تمہارے لیے حلال ہیں, تم کو حلال کھانا ہے, طیب چیزیں کھانا ہے. تو اب کیا کھانا ہے اس سے پہلے یہ بتایا گیا, اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ کیا نہیں کھانا ہے. تو اس آیت کا اس سے پہلے والی آیت سے ایک تعلق تو یہ ہے کہ اس آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ کیا کھانا ہے اور اس سے پہلے والی آیت میں یہ بتایا گیا تھا کیا نہیں کھانا ہے. اس سے پہلی والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ تم طیب چیزیں, پاک چیزیں کھاؤ, حلال چیزیں کھاؤ. اب اس آیت میں تفسیر کی جا رہی کہ کون کون سی چیزیں حلال ہیں تمہارے لیے اور کون کون سی چیزیں حرام ہیں, کون کون سی چیزیں طیب ہیں اور کون کون سی چیزیں خبیث ہیں. تو کھانا جو ہے ہماری زندگی کا ایک بہت اہم حصہ ہوتا ہے. ہم دن بھر میں 2-3-4 مرتبہ کھاتے ہیں کھانا. تو اللہ رب العالمین کی عبادت میں جس طرح سے ہم نمازیں ادا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی عبادت میں جیسے ہم روزے رکھتے ہیں, ویسے ہی ایک ایمان والے کا کھانا بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہوتا ہے. وہ کھانا یہ سوچ کر کے کھا رہا ہوتا ہے کہ یہ کھانا مجھے اللہ نے دیا ہے, یہ رزق اللہ تعالیٰ نے فراہم کیا ہے اور میں اپنے کھانے کے معاملے میں آزاد نہیں ہوں. کیونکہ ایک بندہ اگر مسلم ہے تو اسلام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کے تمام معاملات میں اللہ تعالیٰ کے احکام کا پابند ہے, حتیٰ کہ کھانے کے معاملات میں بھی وہ اللہ رب العالمین کا پابند ہے.
वो अपनी ज़ात पर इस बात का इख्तियार नहीं रखता कि अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक खाएगा, बल्कि ईमान वाला बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्जी के मुताबिक खाता है। वो अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह ताला की ख्वाहिशात के ताबे कर देता है, तो अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक खाता है। जो अल्लाह ने खाने का हुक्म दिया वो खाता है, और जिस चीज़ को खाने से अल्लाह ने मना कर दिया उस खाने से वो रुक जाता है। इस तरह ईमान वाले बंदे का खाना भी अल्लाह ताला की इबादत होता है, बल्कि बहुत बड़ी इबादत होता है। उसके खाने की वजह से बाज मरतबा उसकी हराम खाने की वजह से अल्लाह ताला के उसकी इबादतें भी कबूल नहीं होती। तो यहाँ पे इसलिए खास तौर पे खानों का जिक्र किया गया। और मैं एक पस मंजर इसका ये भी बता दूं कि इन आयतों का एक तो उमूमी पस मंजर है कि पूरे कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने कयामत तक आने वाले सारे इंसानों से खिताब किया है, पर इस आयत का एक पस मंजर खसूसी भी है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो मक्का के मुशरिकीन थे वो बहुत सारी अल्लाह ताला की हराम की हुई चीजों को उन्होंने अपने ऊपर हलाल कर लिया था, जैसे मुर्दा बहुत सारे लोग खाते थे, और भी बहुत सारे अल्लाह के नबी सल्लम के जमाने में जो ईसाई थे वो खिंजीर का गोश्त खाते थे, और बहुत सारी चीजें जो अल्लाह ताला ने हलाल की थी उसको हराम कर लिया था अपने ऊपर। अलग अलग तरह के जानवर थे, सूरह मायदा में अल्लाह ताला ने उन जानवरों का जिक्र किया है कि बहुत सारे जानवर जो अल्लाह ताला ने हराम नहीं किए तुमने हराम कर लिए अपने ऊपर। तो अल्लाह ताला बता रहा है कि जो पाक चीजें अल्लाह ने हलाल की उनको अपने ऊपर हराम मत करो। पिछली आयत में ये बात बताई गई कि अल्लाह ताला ने फला फला जानवर तुम्हारे लिए हलाल कहे तो दिल खोल करके उसको खाओ, मजे लेकर के खाओ, उसमें तुम्हारे लिए कोई तुमको दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है। अब इन आयतों में ये बताया जा रहा है कि वो चीजें जो हराम है और तुमने उनको अपने ऊपर हलाल कर लिया है। फरमाया इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैता, बेशक इन्नमा इसमें उसने तो सिर्फ हर्रमा हराम किया है तुम पर, अल मैता मुर्दा जानवर। इन्नमा असलन ये हसर के लिए आता है, हसर का मतलब होता है कि इसके अंदर सिर्फ के माना पाए जाते हैं कि अल्लाह ताला ने तो तुम्हारे लिए सिर्फ ये चीजें हलाल की हराम की हैं, बाकी इनके अलावा चीजें तुम्हारे लिए हलाल हैं। तो इन्नमा असलन आता है हसर के लिए सिर्फ के माने में, लेकिन यहाँ इस आयत में कोई हराम चीजों की पूरी तफसील नहीं बयान की गई। बहुत सारे ऐसे खाने भी हैं जो हराम है जो इन आयतों में बयान इस आयत में बयान नहीं हुए, दूसरी आयतों में बयान हुए। बहुत सारे ऐसे खाने की चीजें हैं जिनकी हुरमत का जिक्र कुरान मजीद में नहीं मिलता है, हदीसों के अंदर मिलता है। तो यहाँ पर इन्नमा से मुराद हसर नहीं है कि सिर्फ इस आयत के अंदर बयान की गई चीजें ही हराम है, इनके अलावा हर चीज हलाल है, बल्कि यहाँ इन्नमा कहने से असल मकसूद ये है कि अल्लाह ताला ने असलन तो तुम्हारे लिए ज्यादातर चीजें हलाल की हैं। इन्नमा कह करके बताया जा रहा है कि जो हराम है वो बहुत कम है, वो सिर्फ कुछ ही चीजें हैं, कुछ इस आयत में बयान हुए, कुछ दूसरी आयतों में बयान हुई है। खासतौर पर सूरह मायदा जब हम पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारी हराम चीजों का जिक्र आता है, और इसके अलावा कुरान हदीस में भी कुछ चीजें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम की जिनकी हुरमत का जिक्र हमको कुरान में नहीं मिलता। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर बयान फरमाया कि एक बंदे पर घरेलू गधे का गोश्त हराम है, तो घरेलू गधे के गोश्त की हुरमत जो है वो हमको हदीसों के अंदर मिलती है, कुरान के अंदर नहीं मिलती। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कुछ चीजों को हराम किया है जिनका जिक्र हमको कुरान के अंदर नहीं मिलता। तो बहरहाल इन्नमा से मुराद यहाँ पर ये नहीं है कि इनके अलावा सारी चीजें हलाल है, बल्कि इन ये बेसिक चीजें थी जो हराम थी उनका जिक्र किया गया। इनके अलावा भी कुछ चीजें हराम है जो कुरान की दूसरी आयतों में मजकूर हैं, और इसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीसों में भी कुछ चीजों को हराम करार दिया है। फरमाया इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैता, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेशक अल्लाह ने हराम किया है हर्रमा। इसलिए ये हर्रमा का बाज़ जगहों पर हुर्रमत का लफ्ज आता है ना कि हराम की गई है, पर यहाँ पे हर्रमा खास तौर पर इसलिए कहा कि ये हराम अल्लाह ताला ने किया है। और मैंने जैसा कि बताया कि बस मंजर यह है कि इसके अलावा जो चीजें हलाल थी और तुमने हराम कर लिया उनको अल्लाह ने हराम नहीं किया, वो तुमने अपने ऊपर हराम किया हुआ है। जैसे बाज मरतबा ये कि ऊटनी के बारे में बाज मुशरिकीन ने यह तय कर दिया था कि जिस ऊटनी ने अगर इतने बच्चे पैदा कर दिए तो अब उस पर सवारी नहीं की जाएगी और उसका गोश्त नहीं खाया जाएगा। इस तरह से उनके यहाँ कुछ जो है वो रिचुअल्स थे, उनके यहाँ कुछ ऐसी बदशगुनी किस्म की चीजें मानी जाती थी, तो अल्लाह ताला ने बताया अल्लाह ने तो उसको हराम नहीं किया। अल्लाह ने क्या हराम किया, अल्लाह ने ये चीजें हराम की हैं। अच्छा, हर्रमा अलैकुम से मुराद ये है कि ये इन चीजों का खाना तुम पर हराम है। ये जो फरमाया हर्रमा अलैकुम, तो हर्रमा अलैकुम से क्या मुराद है कि अल्लाह ताला ने इन चीजों का खाना तुम पर मना किया है। बाकी ये कि इनमें से बाज चीजों को बाज तरीके से उनसे फायदा उठाने में कोई हर्ज नहीं है। मसलन मैता, मुर्दा जानवर, मुर्दा जानवर का खाना असलन हराम है, लेकिन अगर कोई मुर्दा जानवर का चमड़ा निकाल करके दिबागत दे ले तो मुर्दा जानवर का चमड़ा इस्तेमाल किया जा सकता है। इसलिए खास हराम से मुराद यह है कि इसका खाना हराम है। अल्लाह के नबी की एक हदीस आती है, ये सही बुखारी की रिवायत है, वजद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
शातन मैयतन मैततन, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बकरी को पाया जो मर चुकी थी, और वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो किसी जो है गुलाम को जो मेमूना थी उनको सदके के तौर पे दी गई थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि लोग उसको घसीट के ले जा रहे हैं, तो अल्लाह ने फरमाया हलन तफातुम बिजिल्दिहा, इसके जिल्द से यानी इसकी चमड़ी से तुमने फायदा क्यों नहीं उठा लिया। कालू इन्नहा मैता, तो सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो मुर्दार है, मुर्दार को क्योंकि अल्लाह ने हराम किया है तो इसलिए हम इसको घसीट के फेंकने ले जा रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया इन्नमा हर हुर्रिमा अक्लुहा, इसको जो हराम किया गया है वो उसका खाना हराम किया गया है, इसका खाना हराम है, बाकी मुर्दार की चमड़ी से फायदा उठाया जा सकता है। तो यहाँ पे असलन जो बहस हो रही है वो किन चीजों को खाना हलाल है, किन चीजों को खाना हराम है, क्योंकि पिछली आयत में अल्लाह ताला ने खाने के बारे में फरमाया कुलू मिम्मा फिल अर्दी हलालन तय्यिबा, जो दुनिया में पाक और हलाल चीजें हैं वो खाओ। तो यहाँ पर असलन खाने का जिक्र हो रहा है, खाने के अलावा इन चीजों से फायदा उठाने के बारे में कोई बहस इस आयत के अंदर नहीं हो रही। अब फायदा उठाना बाद सूरतों में हलाल भी हो सकता है, हराम भी हो सकता है, मैं सिर्फ इतना बता रहा हूँ कि दीगर जो इन चीजों से फायदा उठाया जा सकता है उनका जिक्र यहाँ पर नहीं आ रहा, यहाँ पर सिर्फ खाने का जिक्र आ रहा है कि खाना इनका हलाल है हराम है। तो इसमें सबसे पहले फरमाया अल मैता, मुर्दार तुम्हारे ऊपर हराम है। मैता का मतलब क्या होता है, मैता का लुगत में माना होता है मन माता अतफन फी, यानी जिसको बगैर किसी इंसान के जो मर गया हो। लुगत में मैता किसको कहा जाता है, जिसको मारा ना गया हो, ज़बह ना किया गया हो, बगैर किसी इंसानी मुदाखलत के वो मर गया हो, तो उसको लुगत में मैता कहा जाता है, मुर्दार कहा जाता है। लेकिन शरीयत में मुर्दार की तारीफ लुगत में मुर्दार की तारीफ से मुख्तलिफ है। शरीयत में मुर्दार किसी और चीज को कहते हैं और लुगत में किसी और चीज को कहते हैं। लुगत में मुर्दार ऐसे जानवर को कहते हैं जिसको इंसान ने बाकायदा इंटेंशनली ज़बह ना किया हो अपने लिए, बल्कि वो खुद ब खुद मर गया हो। और शरीयत में इसको कहते हैं, शरीयत में मैता ऐसे जानवर को कहते हैं जिसको शरई तौर पे ज़बह ना किया गया हो। मामाता बगैर ज़कात इन शरईया, शरई तौर पे जो जानवर को ज़बह करने का तरीका है, अगर उस शरई तौर पे ज़बह किए बगैर जानवर मर गया है तो फिर वो शरीयत की जबान में मैता है। तो लुगत में मैता और शरा में मैता, इन दोनों में फर्क है। लुगत यानी डिक्शनरी, डिक्शनरी में मैता की तारीफ अलग है और हमारी शरीयत में मैता जिसको कहते हैं वो अलग है। डिक्शनरी में मैता कहते हैं ऐसे जानवर को जो बगैर इंसान के, बगैर इंसान के फेल के मर गया हो, और शरीयत में मैता किसको कहते हैं जिसको शरई तौर पे ज़बह ना किया गया हो। इसके लिए ज़कात का लफ्ज आता है, क्योंकि कुरान मजीद में फरमाया बगैरी मा ज़क्कई तुम, अल्लाह ताला कुरान में फरमाया मा ज़क्कई तुम, वो जानवर जिनको तुमने पाक किया हो। तो हम जो ज़बह का तरीका होता है हमारा, जिससे हम जानवर को ज़बह करते हैं, इससे हम क्या करते हैं, असल में ज़कात का मतलब होता है पाक करना। तो हम क्या करते हैं, उस तरीके से हम जानवर को पाक करते हैं, वरना अगर उसको शरी तरीके से पाक ना किया जाए और बगैर शरी तरीके से ज़बह हो गया हो तो वो नापाक रह जाता है, मुर्दार नापाक होता है। तो जिसको बगैर शरी तरीके के जो मर गया हो, शरी तरीके से ज़बह किए बगैर, वो मुर्दा है। ख्वाह अपने आप मर गया हो, चाहे गरुला का नाम लेकर के मर गया हो, या दूसरे उसके तरीके हैं। अब ये सवाल पैदा होता है कि जब हमने मैता की तारीफ ये की कि जिसको बगैर शरई तरीके के ज़बह किए बगैर वो मर गया हो, तो शरई तरीका ज़बह करने का क्या है, शरीयत में जानवर को ज़बह करने के उसूल क्या है। तो ये आठ शरायत हैं जिनके बगैर, जिन शर्तों का लिहाज करते हुए जब ज़बह किया जाएगा तो वो शरी ज़बह जानवर का माना जाएगा। और इनमें से अगर कोई एक भी शर्त मफकूद हुई, कोई भी एक शर्त नहीं पाई गई, तो जो जानवर आपने ज़बह किया वो आपके लिए हलाल नहीं रहेगा, वो जानवर ज़बह नहीं माना जाएगा बल्कि वो मैता के हुक्म में होगा। ये आठ शर्तें मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आठ शर्तें ऐसी शर्तें हैं कि अगर इन शर्तों, ये आठ शर्तें अगर किसी जानवर में पाई जाएंगी ज़बह करते हुए, तभी वो जानवर हलाल होता है, वो पाक हो जाता है और उसका खाना हमारे लिए हलाल होता है। और अगर इस शरई तरीके पर इनमें से कोई एक भी शर्त अगर नहीं पाई गई तो ज़बह किया हुआ जानवर हमारे लिए हलाल नहीं होता। सबसे पहली शर्त क्या है कि जिस जानवर को आपने ज़बह किया है, जानवर को ज़बह करने वाला मुमय्यिज़ हो। मुमय्यिज़ का मतलब क्या होता है, मुमय्यिज़ ये तमीज़ से बना है, तमीज़ का मतलब होता है फ़र्क करने वाला। मुमय्यिज़ का मतलब होता है कि वो इंसान, चाहे वो बच्चा ही क्यों ना हो, लेकिन वो शरीयत की खिताब को समझ सकता हो, उसको समझ में आता हो कि क्या हलाल होता है, क्या हराम होता है, जानवर को क्यों ज़बह किया जाता है। इतने शऊर को, इतनी समझदारी और इतनी अंडरस्टैंडिंग उसके अंदर हो। अगर कोई छोटा सा बच्चा है और वो शरीयत के अहकाम को नहीं समझता, वो हलाल और हराम को नहीं समझता, मान लीजिए कि उसने कोई जो है वो
अपने चूजे को पकड़ करके जबा कर दिया या मुर्गी को पकड़ करके जबा कर दिया छुरी चला करके। तो ऐसे छोटे बच्चे जो तमीज़े सिन तमीज को ना पहुंचे हुए हों, समझदारी की उम्र को ना पहुंचे हुए हों, उनके हाथ से जबा किया हुआ जानवर हलाल नहीं होगा, क्योंकि जाहिर सी बात है जब वो जबा कर रहे हैं तो वो शरीयत के अहकाम जानते ही नहीं है, वो शरीयत का खिताब समझते नहीं है। कुरान मजीद में जब कहा मा जक्कई तुम, जिसको तुमने पाक किया हो जबा किया हो, तो जाहिर सी बात है वो उस खिताब को समझने के लायक नहीं है। बालिग होना शर्त नहीं है, यानी बच्चा भी अगर जानवर जबा करे तो भी हलाल है, पर बच्चा किस उम्र का होना चाहिए? जब उससे जो कहा जाए वो समझ में आए उसको, और वो कही गई बात को रिस्पॉन्स करे, उसका जवाब दे। अगर बच्चा ऐसा है कि उससे कहा कुछ और जा रहा है और वो समझ नहीं रहा है और कोई और जवाब दे रहा है, तो इसका मतलब वो सिन तमीज को नहीं पहुंचा है। अब इस मुमैज में जो है ना, ऐसा पागल आदमी भी आ गया जो बिल्कुल तमीज ना रखता हो, बिल्कुल पागल आदमी है और वो समझ ही नहीं पाता हलाल क्या है, हराम क्या है, जबा कैसे किया जाता है, तो वो भी जो है उसका हाथ का जबा किया हुआ जानवर भी हलाल नहीं, क्योंकि वो जाहिर सी बात है हलाल करने की नीयत से जबा कर ही नहीं रहा है। तो वो जो एक अबस फेल करता है, क्योंकि एक पागल आदमी एक फजूल का काम लायानी फेल करता है, उसमें वो जबा भी कर देता है और वो हलाल करने की नीयत से जबा नहीं कर रहा उसको। दूसरी बात यह है कि दूसरी शर्त यह है कि जबा करने वाला या तो मुस्लिम हो या तो अहले किताब में से हो, दो ही लोगों का जबा हम पर हलाल किया गया। अल्लाह ताला ने फरमाया मुसलमान तो जबा करे, तो बहरहाल उसके हाथ का ज़बीहा पाक है और उसको हम खा सकते हैं, हमारे लिए हलाल है। अल्लाह ने फरमाया तआमुल लदीना उतुल किताब हिल्लुल लकुम, कि वो लोग जिनको किताब दी गई है उनका खाना भी तुम्हारे लिए हलाल है। तो जो अहले किताब है, अहले किताब में दो कैटेगरी के लोग आते हैं, ईसाई आते हैं और यहूदी आते हैं, यहूदी और ईसाई। तो अगर कोई यहूदी या ईसाई जबा करे अल्लाह का नाम लेकर के, तो वो खाना हम खा सकते हैं। इनके अलावा अगर कोई जबा करे, चाहे बिस्मिल्लाह बोल करके अल्लाह का नाम लेके अल्लाह के लिए भी जबा करे, तो भी हम नहीं खा सकते। कोई मजूसी है, कोई बुद्धिस्ट है, कोई एथियस्ट है, अल्लाह ताला को नहीं मानता, कोई मुर्तद है जिसने इस्लाम को छोड़ दिया है, कोई हिंदू है, कोई ईसाई है, कोई ईसाई का खाना आप खा सकते हैं, कोई हिंदू है, तो ऐसे लोगों के हाथ का जबीहा हम नहीं खा सकते। मुसलमान के अलावा सिर्फ दो मजहब के मानने वाले जिनके हाथों का जबीहा हम खा सकते हैं, यहूदी और ईसाई। तो दूसरी शर्त यह है कि जो जबा करने वाला है या तो मुस्लिम हो या तो अहले किताब में से हो, यानी यहूदी हो या ईसाई हो। तीसरी शर्त यह है कि उसने जबाह की नीयत की हो, यानी जबाह करते हुए बाकायदा नीयत, यानी ऐसा नहीं खेल कूद में आया और उसने ऐसे मार के जबाह कर दिया कि लाओ जानवर को मारो और ऐसे मार दिया, बाकायदा उसने जबाह की नीयत की हो। और बाज़ उलमा तो बल्कि शेख इस्लाम तैमिया वगैरह ये जो है शर्त लगाते हैं कि खाने की नीयत से मारा हो। अगर शौकिया ऐसे किसी जानवर को जबाह कर दिया तो भी नहीं खा सकते, बल्कि खाने की नीयत से मारा हो। पर खाने वाली नीयत के बारे में तो इख्तिलाफ है, लेकिन इसके बारे में सबका इत्तेफाक है कि उसकी नीयत जबाह करने की होनी चाहिए। चौथी चीज ये कि गैरुल्लाह के लिए जबा ना किया हो, गैरुल्लाह के लिए जबा ना किया हो। जब भी आगे इंशाल्लाह ताला वो बात आएगी कि गैरुल्लाह के लिए जबा नहीं करने का क्या मतलब है, यानी गैरुल्लाह के तकर्रुब के लिए अगर कोई जानवर जबा किया जाए कि मैं ये जानवर इसलिए जबा कर रहा हूँ ताकि फला देवी या फला देवता या फला बुजुर्ग या फला वली मुझसे राजी हो जाए, मैं उनके लिए जबा कर रहा हूँ, या मुझे डर है कि कहीं वो मुझे नुकसान ना पहुंचा दे उनके लिए जबा कर रहा हूँ, या मुझे जिनको खुश करने के लिए जबा कर रहा हूँ, शैतान को खुश करने के लिए जबा कर रहा हूँ, जिन मुझको परेशान कर रहा है तो मैं उसके लिए जानवर जबा कर रहा हूँ ताकि वो मुझे छोड़ दे। तो अगर गैरुल्लाह के लिए जबा किया गया हो, गैरुल्लाह के लिए यानी जिसको हम कहते हैं कि गैरुल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए, या गैरुल्लाह के खौफ से, गैरुल्लाह की ताजीम के लिए, गैरुल्लाह की इबादत की नीयत से अगर जबा किया गया हो तो वो जानवर हमारे लिए हराम है। बाकी गैरुल्लाह के लिए अगर आप जैसे आपके घर में मेहमान आए, आप मेहमानों की ज़ियाफ़त के लिए जानवर ज़बह कर रहे हैं, तो गैरुल्लाह के लिए ज़बह करना नहीं होता है। गैरुल्लाह के लिए ज़बह करना क्या होता है कि आप जो एक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मींस रखे हैं, उन जिसको माफ़ोकल फितरा कहते हैं, हाँ, जो नेचुरल, जो एक नेचुरल तरीका है किसी को खुश करने का, उससे आला तरीका होता है ना, जिसे हम अल्लाह ताला को खुश करते हैं, तो उस तरीके से सुपर नेचुरल तरीके से अल्लाह ताला को जैसे खुश करते हैं ना, तो ऐसे सुपर नेचुरल किसी के अंदर पावर मान करके और उसको खुश करने के लिए अगर आप जबा कर रहे हैं तो ऐसा जबीहा भी हलाल नहीं है, चाहे आप उसमें बिस्मिल्लाह बोल करके क्यों ना करें। पांचवी चीज, अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर जबा ना करें। अगर अल्लाह के अलावा किसी और के नाम पर जबा किया, जैसे बहुत सारे लोग जो है ना वो जैसे वो कहते हैं कि वो जानवरों के बाबाओं के नाम पर अपना जबा करते हैं, तो ऐसे जानवर भी हलाल नहीं है। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुशरिकीन अपने बुतों के नाम लेकर के जानवर जबा करते थे, गरचे अल्लाह के साथ किसी का नाम लिया। जैसे कोई कहे अल्लाह बिस्मिल्लाह व बिस्मी मोहम्मद, तो भी वो जानवर जो है वो हराम हो जाएगा, क्योंकि जानवर सिर्फ अल्लाह का नाम लेकर के हलाल होता है। और ये हम अल्लाह ताला का नाम लेकर के जानवर को क्यों जबा करते हैं, क्योंकि हम असलन ये मानते हैं कि दुनिया में जितनी भी जानदार चीज़ें हैं कि अल्लाह ताला ने इनके अंदर जान रखी है, और इन जानदार चीज़ों की जान लेने का मुझको हक नहीं है, असलन यही है।
कि किसी भी जानदार चीज की जानवर, क्योंकि सारे जानदार अल्लाह ताला की मखलूक है, तो किसी की भी जान लेने का हक मुझको नहीं है, पर अल्लाह ताला ने मुझे इतनी इजाजत दी है कि अल्लाह ने अगर किसी जान को पैदा किया है तो मैं अपने नफा के लिए, खाने के लिए, अपनी ताकत बढ़ाने के लिए उसको ज़बह कर सकता हूँ, लेकिन इस शर्त पे कि मैं अल्लाह का नाम लूँ, क्योंकि वो अल्लाह की मखलूक है। तो जब तक मैं अल्लाह का नाम नहीं लूंगा, वो एक जान है जिसको खत्म करने की मुझको इजाजत नहीं दी गई है। इसलिए अल्लाह का नाम जब हम लेते हैं तो ये होता है कि ठीक है, हम ये नहीं मान रहे कि ये जानवर हमने पैदा किया था, किसी और ने पैदा किया था, ये अल्लाह ने पैदा किया था। हम अल्लाह की इजाजत से, अल्लाह की शर्त के साथ, अल्लाह का नाम लेके, अल्लाह का शुक्रिया करके वो जानवर ज़बह कर रहे हैं। अब अगर गैरुल्लाह का नाम लेने में क्या मसला हो जाता है कि गोया कि आप ये मान रहे कि ये जानवर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नहीं पैदा किए, ये जानवर इन्हें गैरुल्लाह ने पैदा किया है, ये जानवर जो है वो फला बाबा ने पैदा किया है, फला बुत ने दिया है, तो ये अल्लाह के अलावा अगर किसी और जानवर का, किसी का नाम लिया जाए जानवर पर, तो वो जानवर आपके लिए हलाल नहीं रहता। छठी चीज ये है कि बिस्मिल्लाह पढ़ करके ज़बह करे, ये भी शर्त है। यानी एक तो गैरुल्लाह का नाम ले, नाम ना ले, दूसरा अल्लाह ताला का नाम लेकर के ज़बह करेगा, तभी वो जानवर आपके लिए हलाल होगा। अगर अल्लाह का नाम नहीं लिया, बल्कि अगर जबान से अल्लाह का नाम ले लिया, एक दिल में मैंने सोचा था अल्लाह का नाम, तो भी वो जानवर आपके लिए हलाल नहीं होगा। और अगर भूल भी गया तो भी जमहूर उलमा की तो राय की भूलने पर जो है जानवर हलाल हो जाता है, लेकिन सही कौल यही है कि अगर कोई बिस्मिल्लाह भूल गया तो भी वो जानवर उसके ऊपर हलाल नहीं होगा, वो हराम हो जाएगा। तो बिस्मिल्लाह बोलना, और ये बहुत अहम तरीन शर्त है, बहुत सारे हमारे अहबाब ने मुझसे शिकायत भी की, और मैं भी ये जो है ना एक बहुत सारे इलाकों में इस तरह की सूरत हाल देख रहा हूँ कि खास तौर पे जो मुर्गी काटने वाले लोग होते हैं वो इतना धड़ाधड़ मुर्गियां काटते हैं कि उनका होठ हिलता हुआ नहीं दिखता कभी कि वो बिस्मिल्लाह बोल रहे हैं। और ये बहुत बड़ी बात है, छोटी बात नहीं है कि अब वो बिस्मिल्लाह नहीं बोल रहे, बल्कि बहुत सारे मुर्गी काटने वालों को मैं देखता हूँ, जानवर ज़बह करने वालों को मैं देखता हूँ कि उनकी मुंह में गुटखा भरा हुआ है, उसकी जबान हिल ही नहीं रही, और उसके बाद ज़बह कर लेता तो उसे पूछो कि भाई आपने बिस्मिल्लाह पढ़ा कि नहीं पढ़ा, तो बोलता है मैंने पढ़ा है। लेकिन आप गौर से कभी जा करके जिस भी मुर्गी की दुकान से, चिकन की दुकान से आप गोश्त खरीदते हैं, आप खास तौर पर जाकर के देखिए, बल्कि अपने इलाके का सर्वे कीजिए, तो आपको अंदाजा होगा, और ये शिकायत कई लोगों ने की है कि बहुत सारे मुर्गी को ज़बह करने वाले लोग, गरचे वो मुसलमान होते हैं, लेकिन जबान से अल्लाह ताला का नाम नहीं लेते। देखिए मैं फिर से आपको बता दूं, पढ़ने का कहा गया है, और पढ़ने का अल्लाह ताला का बिस्मिल्लाह, अल्लाह का नाम उस पर लो, जिक्र करो अल्लाह का नाम। तो जो पढ़ना होता है बिस्मिल्लाह, जो बोलना होता है ना, तो कम अज कम बोलना और पढ़ना किसको कहते हैं कि आपके होठ हिले। अगर आपके होठ भी नहीं हिले तो इसका मतलब दिल में आपने क्या बोला है इसका कोई एतबार नहीं होता। तो खास तौर पे अगर आप अपने लिए चिकन खरीदने जाते हैं या कोई बकरा ही खरीदने जाते हैं, चिकन की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि उनके पास भीड़ बहुत होती है और धड़ाधड़ वो ज़बह करते जाते हैं, तो उसमें ज्यादा इस बात का इम्कान खास तौर पे रहता है कि बिस्मिल्लाह नहीं बोलो। तो आप खास तौर पे अगर ये छोटी मोटी चीज मत समझिए, बिस्मिल्लाह अगर आपने नहीं पढ़ा जानवर पर, तो वो जानवर आपके लिए ना सिर्फ ये कि हराम है, बल्कि वो नजिस है, वो नापाक है, वो मैता हो गया। अगर आपने बाकायदा इस्लामी तरीके से ज़बह किया है जानवर को, लेकिन उस पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा है, तो वो मैता की कैटेगरी में चला गया, वो मुर्दार की कैटेगरी में चला गया। और मुर्दार असलन क्या है? मुर्दार असलन हराम है, मुर्दार असलन हराम है, ना सिर्फ हराम है बल्कि वो नापाक है। वो कपड़े में, वो अगर है ना, वो कहीं पर पानी के अंदर गिर जाए और पानी का रंग भी मजा बदल जाए, तो वो पानी भी नापाक हो जाएगा, वो इस कदर हराम है। तो अल्लाह का नाम लिए बगैर ज़बह अगर किसी ने कर दिया, सही बात यही है, जमहूर कहते हैं कि भूल गया हो तो कोई हर्ज नहीं है, खा सकते हैं, बात सहाबा से इस तरह के आसार भी मनकूल हैं जिनमें कलाम है। लेकिन सही बात जो हमको लगती है उसूलों की रोशनी में, कुरान की आयत की रोशनी में, कुरान मजीद में बाकायदा शर्त करार दिया है कि वो जानवर खाओ जिस पर अल्लाह का नाम जिक्र किया गया, तो सही बात यही समझ में आती है कि अगर अल्लाह बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा गया है जानवर पर, तो वो जानवर हलाल नहीं है हमारे लिए। तो इसका बड़ा ख्याल रखना चाहिए इस दौर में, बाकी और चीज़ों का तो इंशाल्लाह ताला आप ख्याल रखते हैं, लेकिन ये एक ऐसी शर्त है जो इस ज़माने में उतना इसके बारे में ध्यान नहीं दिया जाता। ठीक है, अगर किसी मुसलमान ने आपको कोई गोश्त दिया है, तो आप इस बात के पाबंद नहीं है कि आप फिर भी जो है वो शक में पड़ जाए कि मुसलमान पता नहीं इसने बिस्मिल्लाह बोला था कि नहीं बोला था, क्योंकि मुसलमान असलन आदिल होता है और उसके बारे में इस बात ही का गुमान करना चाहिए, उससे हुस्ने जन का और अच्छे गुमान रखने का तकाजा यही कि उसने बिस्मिल्लाह बोला होगा। लेकिन अगर कहीं पर हमने ये फिनोमिना हमने देखा है कि एक फिनोमिना हमने देखा है कि बहुत सारी जगहों पर लोग नहीं बोलते हैं बिस्मिल्लाह, खासतौर पर जानवर ज़बह करने वाले बहुत बिजी होते हैं और बहुत पढ़े लिखे भी नहीं होते, बहुत सारे शरी आकाम से भी वाकिफ नहीं होते, तो ऐसा अगर कहीं पर जगह है तो फिर उसमें आपको एहतियात करना बहुत जरूरी है। छठी चीज़ ये। सातवीं चीज़ ये कि धारदार चीज से ज़बह करें, धारदार चीज से यानी जो छुरी हो उसकी वो
धारदार हो। अलबत्ता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाखून से या दांत से ज़बह करने से मना फरमाया, दांत या नाखून से अगर काट लें या नाखून से ज़बह कर दें। और बाज़ उलमा ने इसमें हड्डी को भी शामिल किया है कि हड्डी से अगर काट लें या दांत से या नाखून से, तो इनके अलावा जो धारदार चीज़ें होती हैं, हथियार जिसे बनाए जाते हैं, उनसे ज़बह करें बाकायदा। और आठवीं चीज़ ये कि ज़बह करते हुए खून निकले, यानी आपने ज़बह करने के लिए गले में जो है छुरा फिराया और खून निकला ही नहीं, और खून निकलने के बाद खून निकले बगैर वो जानवर दम घुट करके मर गया, तो ऐसा जानवर आपके लिए हलाल नहीं होगा। अब इसमें और बहुत सारे अहकाम आते हैं कि ज़बह किन चीज़ों को किया जाए। उलमा कहते हैं कि एक तो हुलकूम होता है, ये जो खाने की नली होती है, और जो सांस की नली होती है, तो सांस की नली, खाने की नली, और उनके बगल में दो नलियां होती हैं जो खून की नलियां होती हैं। तो उलमा ने कहा है कि ये चार चीज़ों को, तीन चीज़ों को ज़बह करना ज़रूरी है, सांस की नली और खाने की नली, और खाने की नली के बगल में खून की नली होती है, तो दो खून की नलियां होती है, उनमें से एक खून की नली ज़बह करना ज़रूरी है। तो बहरहाल वो तो बहुत तफसील में हम नहीं जा सकते, ये आठ किस्म के शर्तें हैं, ये आठ शर्तें जब पाई जाती हैं तो वो जानवर आपके लिए हलाल होता है। इनमें से कोई एक भी शर्त अगर नहीं पाई गई तो वो जानवर क्या कहलाएगा, वो जानवर मैता कहलाएगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैता, अल्लाह ताला ने तुम पर मैता को हराम किया है, मुर्दार तुम पर हराम, अल्लाह ताला ने मुर्दार तुम पर अल्लाह ताला ने हराम किया है, तो अल्लाह ताला ने मुर्दार। अच्छा, अब एक सवाल बहुत ये भी कसरत से पैदा होता है कि भाई अल्लाह ताला ने क्यों मुर्दार को हराम किया है, या आगे जो भी आएगा कि खंजीर को क्यों हराम किया, अल्लाह ताला ने खून क्यों हराम कर दिया, अल्लाह ताला ने गैरुल्लाह के नाम पे ज़बह किया जानवर क्यों हराम कर दिया। इन सारे सवालों का बेसिक और एक बुनियादी जवाब यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हराम किया है, यही हिकमत है हराम करने, यानी हुक्म ही हिकमत है। अल्लाह ताला ने हमको दुनिया में आजमाइश के लिए पैदा किया है, और आजमाइश ये है कि हम जो हैं वो अल्लाह ताला का हुक्म मान लें, हमको समझ में आए ना समझ में आए। हिकमत पे गौर करना ये बात की चीज़ है, ठीक है, बहुत सारी हिकमतें मुर्दा जानवरों को हराम करने की बताई गई कि भाई उसका खून नहीं निकलता, उस खून में बहुत सारी बीमारियां जरासीम होते हैं, वो गोश्त के अंदर घुल मिल जाते हैं, इसलिए हराम किया गया है। हाँ, जैसे आमतौर पर हमारे यहाँ पे बहुत सारी जगहों पर जो है ना, वो झटके के जानवर को झटका समझते हैं ना, वो एक इलेक्ट्रिसिटी शॉक दे करके उसको मार दिया जाता है, कत्ल कर दिया जाता है, उसको तो ज़बह करना कहेंगे भी नहीं, वो कत्ल कर दिया जाता है, तो उसकी वजह से वो खून उसका नहीं बहता, खून उसके जिस्म में रह जाता है, जो सेहत के लिए बहुत नुकसानदायक। तो और भी खिंजीर को हराम करने की हिकमतें बयान की गई, खून क्यों हराम किया गया उसकी हिकमतें बयान की गई, पर हिकमतें सेकेंडरी हैं, प्राइमरी नहीं। प्राइमरी वजह क्या है इन चीज़ों को ना खाने की, कि अल्लाह ने इनको हराम किया है। जैसा कि मैंने बताया, कायनात अल्लाह की है, मेरे लिए कुछ भी हलाल नहीं था, अगर अल्लाह हलाल नहीं करता तो अल्लाह ताला ने क्योंकि कायनात में कुछ चीज़ें मेरे लिए हलाल की हैं पर अपनी शर्तों के साथ हलाल की हैं, तो अल्लाह का हुक्म ही असल में अल्लाह की हिकमत है। असल हमको ये चीज़ें इसलिए नहीं खाना क्योंकि अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। अब उसके साथ साथ अगर हमको उसकी हिकमत भी पता चल जाए कि अल्लाह ताला ने क्यों मुर्दार हराम किया है, जैसे कोई हर्ज की बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है, हमको पता चल गया कि अल्लाह ताला ने क्यों हराम किया है, तो हुक्म असलन क्या है, हुक्म ही हिकमत है। आप देखेंगे ना, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला की बड़ी प्यारी हदीस है वो, और इस तरह के मामलात में हमको अक्सर वो हदीसें याद आती हैं कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से जो है ना, एक औरत ने सवाल किया कि क्या वजह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नमाज कजा करने का हुक्म तो नहीं दिया हायजा को, और रोजे कजा करने का हुक्म दिया है। हिकमत जाननी चाहिए उसने कि इसकी हिकमत क्या है, कि रोजा तो हायजा औरत कजा करती है जो साल में एक मरतबा उसका रोजा छूटता है रमजान में, और नमाजें तो हर महीने छूटती है, तो नमाजें कजा नहीं करती। हजरत आयशा ने फौरन पूछा, अहरूरियतुन अंती, क्या तुम हरूरिया हो? हरूरिया एक बिदअती फिरका था जो हिकमतों की बुनियाद पर कबूल और रिजेक्ट करता था अल्लाह के हुक्म को। तो कहा, क्या तुम हरूरिया हो, क्यों हिकमत पूछ रही हो? तो कहा, नहीं नहीं मैं बिदअती नहीं हूँ, मैं कोई हरूरिया नहीं हूँ, मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं जो है वो अगर मुझे हिकमत समझ में नहीं आएगी और मेरे अकल के मुताबिक नहीं रहेगी तो मैं इनकार कर दूंगी, मैं तो बस हिकमत जानना चाहती हूँ। तो हजरत आयशा, हालांकि हिकमत बयान करना कोई मुश्किल चीज़ नहीं थी, आप भी हिकमत जो है ना थोड़ा सा गौर करेंगे तो आपको भी समझ में आएगा कि भाई अगर नमाज जो 5-6-7 दिन औरतों को हैज आता है उसमें अगर उनसे कहा जाए कि नमाज कजा करो, तो 7 दिन की नमाजें करना बहुत मुशक्कत वाला काम हो जाएगा औरत के लिए, नमाजें कजा करना, क्योंकि हर महीने हैज आता है, हर महीने उसकी 6-7 दिन की नमाजें छूटती हैं।
और रोजा जो है वो क्योंकि साल में एक मरतबा उसके 5-6-7 रोजे छूट जाते हैं जितना उसके हैज के अय्याम होते हैं, और उसके पास गुंजाइश होती है कि साल भर में कभी भी वो रोजा कजा कर सकती है, तो रोजा कजा करना आसान है इसलिए अल्लाह ने हुक्म दिया है, और नमाज कजा करने में मशक्कत है और वो हर महीने का मसला है, और रोजा साल भर में एक महीने का मसला है, इसलिए अल्लाह ने रोजा कजा करने का हुक्म दिया, नमाज कजा करने का हुक्म नहीं दिया। हिकमत अगर वो बयान करना चाहती तो इतनी वाज़ह हिकमत है कि हज़रत आयशा के लिए कोई मुश्किल नहीं होता कि वो हिकमत बयान कर दे, पर हज़रत आयशा ने हिकमत बयान ही नहीं की। हज़रत आयशा ने क्या कहा? हज़रत आयशा ने फरमाया कुन्ना नुमरु बिकज़ा इस्सियाम वला नुमर बिकज़ा इस्सला, हमको रोजे के कजा करने का हुक्म दिया गया है और नमाज की कजा करने का हुक्म नहीं दिया गया। जो हिकमत अम्र जो अल्लाह का अम्र था ना हुक्म, उसी को बतौर हिकमत पेश कर दिया कि भाई हम इसलिए करते हैं रोजा कजा क्योंकि अल्लाह ने कहा रोजा कजा करो, हम इसीलिए नमाज कजा नहीं करते क्योंकि अल्लाह ने नमाज कजा करने का हुक्म नहीं दिया है। तो ये एक उसूल है जो हमेशा याद रखना चाहिए हलाल और हराम में। बहुत सारा जो खास तौर पे हमारा जहन बन गया है बहुत सारे लोगों का कि जब तक किसी हुक्म की हिकमत ना बता दी जाए लोगों का दिल ही नहीं खुलता मानने पर, लोगों का शरह सदर ही नहीं होता है, लोग सोचते हैं जब तक कि हमको उसका रीजन ना पता चल जाए उसके पीछे की लॉजिक ना पता चल जाए तब तक के दिल खोल करके इंशराहे सदर के साथ शरहे सदर के साथ नहीं मानते, ये रवैया गलत। अल्लाह ने जो भी हराम किया है असलन हम इससे इसलिए बचते हैं क्योंकि अल्लाह ने हराम किया है। हाँ सेकेंडरी लेवल पर वो सबके लिए नहीं है, मान लीजिए मैं बहुत आम सा देहाती इंसान हूँ या मुझको कोई जो है साइंसी चीजों से और लॉजिक की चीजों से कोई दिलचस्पी नहीं तो अल्लाह ने मुझ पर वाजिब नहीं किया है कि मैं जाकर के मालूम करूँ कि मुर्दार क्यों हराम है, कोई मसला नहीं, मुझे नहीं पता मुर्दार क्यों हराम है बस मैं इसलिए नहीं खाता क्योंकि अल्लाह ने मना किया है, मुझे नहीं पता खिंजीर का गोश्त क्यों हराम किया गया है, या मैंने कोई आर्टिकल पढ़ लिया जिसमें खिंजीर के गोश्त के फवायद भी बताए गए हों तो क्या मेरे लिए हलाल हो जाएगा? नहीं, मैं हराम मानता हूँ क्योंकि अल्लाह ने हराम किया, अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह जिस चीज को खाने की इजाजत देगा मैं खाऊंगा, जिस चीज से रोकेगा मैं रुक जाऊंगा। ये प्राइमरी लेवल पर ये बात मान लेना है आपको। फिर सेकेंडरी लेवल पर अगर किसी को अल्लाह ने तौफीक दी है तो वो बहुत सारी हिकमतें लोग बयान करते हैं, बल्कि हम हिकमतें बयान करने वालों के बारे में भी ये कहते हैं कि जरूरी नहीं कि इतनी हिकमतें हों। भाई जैसे खंजीर के गोश्त के बारे में बहुत सारे जो है आर्टिकल दिखते मिलते हैं इंटरनेट पर कि खंजीर के गोश्त में फला बीमारी है और फला बीमारी है और इससे इसमें ये चीजें होती हैं। हम कहते हैं अभी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हराम किया, अब जाकर के हमको कुछ बीमारियां पता चली, लाजिम तो नहीं कि इतनी बीमारी, हो सकता है इससे भी बड़ा कोई नुकसान हो। जब इंसान की अक्ल उसकी साइंस उसका मुशाहिदा तजर्बा तरक्की करे तो और बहुत सारे नुकसान सामने आए। अगर पता भी चल जाए हम ये भी तो दावा नहीं कर सकते ना कि एन यही वजह है जिसकी वजह से अल्लाह ने हराम किया। अगर अल्लाह ने वजह ना बयान की हो, बाद अहकाम की हिकमत अल्लाह बयान कर देता है, बाद इन अहकाम की हिकमत अल्लाह ने बयान नहीं की, तो हम ये तो एकदम जो है दावे के साथ ही नहीं कह सकते कि सिर्फ यही वजह जिस वजह से अल्लाह ने हराम किया है। अल्लाह इल्म वाला है, उसने अपने इल्म और अपने हिकमत के हिसाब से चीजों को हराम किया है। हो सकता है कि हमारा दिमाग वहां तक पहुंच जाए, हो सकता है ना पहुंच पाए, दिमाग पहुंचे या ना पहुंचे, हम दिल से तस्लीम करते हैं कि जो चीजें अल्लाह ने हराम की हैं उनको हराम मानना। तो बहरहाल तो ये 8 शर्तें हैं। बाज़ उलमा ने एक शर्त और भी जिक्र की है लेकिन वो अलग तरह की शर्त है कि जो ज़बह करने वाला हो ऐसा जानवर ज़बह करे जो उसका ज़बह जिसके लिए ज़बह करना हलाल हो जानवर। मसलन हालत अहराम में अगर जानवर ज़बह कर दिया तो उस हाजी के लिए उसका खाना हलाल नहीं है क्योंकि हालत अहराम में शिकार करना जो है उसको मना किया गया था। तो हालत अहराम में अगर कोई जानवर का शिकार किया और ज़बह किया तो उसके लिए फिर हलाल नहीं है उस शिकार की जानवर को खाना, अलबत्ता दूसरों के लिए वो हलाल हो जाएगा। बहरहाल ये 8 शर्तें हैं, अगर इन 8 शर्तों में से कोई एक शर्त नहीं पाई गई तो वो जानवर क्या है? मैता है। मैं फिर से ये बता दूं कि मैता का लघवी माना कुछ और है, शरई माना कुछ और है। लघवी माने में मुर्दा यानी हर उस जानवर को मैता कहा जाता है जो जानवर खुद ब खुद मर गया हो। शरई माना में जानवर उसको कहा जाता है जो जिसको शरई तरीके से ज़बह न किया गया हो। अलबत्ता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया कि 2 तरह के मुर्दार हैं जो हमारे लिए हलाल हैं। एक अल्लाह ने फरमाया उहिल्लत लना मैततानि वद्दमान, हमारे लिए 2 मुर्दा चीजों को हराम किया गया है और 2 मुर्दा चीजों को हलाल किया गया है और 2 खून हलाल किए गए। तो वो कौन सी 2 मुर्दा चीजें हैं जिनको हलाल किया गया है? पता है आप लोगों को ना, 2 तरह के जानवर जो है ना, एक तो मैता यानी फिश। अब जाहिर सी बात है आप मछली को तो आप ज़बह नहीं कर सकते ना, मछली को आप कैसे ज़बह करेंगे? कौन सा उसका गला कहाँ रहता है जो आप काटेंगे? या मछली को तो आप पानी से निकालेंगे तो वो मछली बाद मतलब इतनी छोटी छोटी होती है उनको ज़बह नहीं किया जा सकता है, या वो जो है वो मछलियाँ पानी से निकलते ही मर जाती हैं। तो मुर्दा मछली जो है वो अगर मुर्दा हो तो भी वो हमारे लिए हलाल है, यानी उसको ज़बह नहीं किया जाता बाकायदा बिस्मिल्लाह बोल करके। और दूसरा टिड्डी है, तो टिड्डी भी पुराने जमाने में, एक जमाने थे तो लोगों को टिड्डी का नहीं पता था,
अब लेकिन कोविड में टिड्डी दल जब तक इंडिया में आया तो बहुत सारे लोगों को टिड्डी का इल्म हो गया, तो इन टिड्डियों को पकड़ा जाता था लाठी लेकर के। हमारे अब्बा बताते हैं बाज मरतबा की हमारे दादा के जमाने में जाते तो लाठी लेके लोग ऐसा मारते थे टिड्डियों को, तो बहुत सारी टिड्डियां होती थी ना वो गिर जाती थी, या टिड्डियां वैसे ही मर करके गिरती थी, क्योंकि बहुत बड़ा दल आता है तो उसमें कुछ टिड्डियां खुद ब खुद मर करके गिर जाती हैं, तो इन टिड्डियों को जबा नहीं किया जाता बल्कि इनको मुर्दार ही खाया जा सकता है। तो ये दो किस्म के मैता हैं जो हराम हैं और इनसे बचने की बहुत कोशिश करना चाहिए, खासतौर पर हमारे हिंदुस्तान के माहौल में वो जो झटका वाले हैं ना वो बहुत बहुत प्रोपेगेंडा करते हैं हलाल मीट के खिलाफ। आप देखते हैं ना कि वो बाकायदा पूरा झटका डॉट ओ आर जी का ऑर्गेनाइजेशन है और वो अलग अलग सतह पर गवर्नमेंट के लोगों को ये बार बार जो है ना वो अप्रोच अपनी रखते हैं कि क्यों मुसलमानों का वो खुश करने के लिए सिर्फ हलाल मीट ही बाहर भेजा जाता है, क्योंकि इंडिया जो है वो मीट की बहुत बड़ी मार्केट है। तो और इंटरनेट पे मैं देखता हूँ, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, वो बहुत एक्टिव लोग होते हैं झटका वाले, खासतौर पर सिख लोग हैं बहुत बड़ी तादाद में जो झटके का जानवर खाते हैं। तो वो जो झटके से जानवर खाया जाता है, जिसको झटका देकर के मारा जाता है, वो जानवर हराम है। और इसलिए अगर आप मुस्लिम इलाके में हैं तब तो बहरहाल मुस्लिम इलाकों में जो जानवर मिलता है उसके बारे में हमको इत्मीनान होता है कि मुसलमान इलाके का जानवर है तो इसको हलाल तरीके से खाया गया हो। लेकिन किसी जो है गैर मुस्लिम के रेस्टोरेंट में आप जाते हैं या फिर ये कि किसी इलाके में जाते हैं जहाँ मुसलमान बहुत कम है, तो वहां पर आपको जरा एहतियात करना चाहिए। और वहां पर आप सब्जियों पर जो है ना, खासतौर पर बहुत सारे अहबाब जो है वो गैर मुल्क का सफर करते हैं, हिंदुस्तान में तो क्योंकि बहुत ज्यादा मुसलमान उनका डिमांड है गोश्त का, तो आमतौर पर गोश्त सप्लाई करने वाले, जबा करने वाले मुसलमान ही होते हैं। लेकिन बाहर मुल्कों में ये बहुत सारी परेशानियां होती हैं कि जबा करने में मुसलमान काफिर का फर्क नहीं किया जाता और शरी तौर के जबा नहीं किया जाता है, तो इसमें बहुत एहतियात करना चाहिए। बाहर मुल्कों के बारे में बाज इस तरह की भी रिपोर्टें आती हैं कि वो झूठे हलाल सर्टिफिकेट जो है वो पैसा लेकर के बाज ऑर्गेनाइजेशन झूठे हलाल के सर्टिफिकेट जारी कर देते हैं। और ये तो ये सारे एहतियात की चीजें, जहां पर आपका गालिब गुमान ये हो, बहुत सारी जगहों पर ऐसा होता है 100% यकीन नहीं होता है, तो वहां गालिब गुमान दिखा जाएगा। अगर गालिब गुमान यह है कि इसको जबा किया गया है शरी तरीके पर तो आप उसको हलाल समझ करके खाएंगे। जहां गालिब गुमान यह है कि हो सकता है, जो गालिब गुमान यानी एक अज्यूम करना, तो अजम्पशन जिसको हम कहते हैं, तो अजम्पशन अगर हलाल की तरफ ज्यादा है तो आप उसको खा सकते हैं। अजम्पशन अगर हलाल के बजाय हराम की तरफ चला गया, आप ऐसे इलाके में गए हैं जहां पर मुसलमान पाए ही नहीं जाते हैं, वहां पे काफिर ही लोग रहते हैं, अब अजम्पशन तो यही कहता है कि अगर यहाँ पे काफिर लोग रहते हैं, होटल काफिर का, और यहाँ पे काफिर लोग जानवर जबा करते हैं, अजम्पशन ये कहता है कि ये भी हराम होगा। तो जहां अजम्पशन हराम की तरफ ज्यादा हो, गरचे की एक पॉसिबिलिटी हलाल की भी उसके अंदर हो सकती है, तो वहां आपको उससे बचना है, क्योंकि वो शक वाली चीज हो गई। अलबत्ता एक जगह पर जहां आपको पता है मुसलमान रहते हैं, मुसलमानों के तरीके पे जबा किया जाता है, वहां आप बिला वजह शक की बुनियाद पर कि पता नहीं इसने बिस्मिल्लाह बोला है कि नहीं बोला है, आप गोश्त नहीं छोड़ेंगे, वो आप खाएंगे। फिर अगर कहीं अगर ऐसा कोई खाना आपके पास आ भी गया जिस पर बिस्मिल्लाह नहीं कहा गया था, तो आप गुनहगार नहीं होंगे, क्योंकि हर चीज पर 100% यकीन होना जरूरी नहीं है। गालिब गुमान पर अमल किया जाता है कि जो है ना वो पावर ज्यादा, अजम्पशन आपका किस तरफ है, ज्यादा यकीन आपका किस तरफ है। तो अगर गालिब गुमान यही है कि इसको बिस्मिल्ला बोला गया होगा, मुसलमान ने जबा किया, तो उसके बारे में अच्छा गुमान रखना चाहिए, तो आप खा सकते हैं। ये जो बाज लोग जो ओवर कॉन्शियस होते हैं बिला वजह की एहतियात करें, गोश्त खा ही नहीं रहे कहीं से, गोश्त खाना ही छोड़ दिया है, तो भाई क्योंकि क्योंकि पता नहीं बिस्मिल्ला बोला है कि नहीं बोला है, तो ये अल्लाह ताला इस तरह की पाबंदी आप पर नहीं करता है। बल्कि हिंदुस्तान में तो गोश्त खाना एक तरह से अहले कुफ्र की मुखालफत है और गोश्त छोड़ देना एक तरह से अहले कुफ्र की मुशाबहत है। बहुत लोग बोलते हैं ना कि भाई गोश्त छोड़ करके भी आदमी पक्का सच्चा मुसलमान रह सकता है, तो ऐसी भी बात नहीं है। जानवर को यानी ऐसे इलाके में जहां हम रह रहे हैं जहां पर जानवर को एक मजहबी अकीदे की वजह से नहीं खाया जा रहा, यानी नॉन वेज जो लोग हैं वो सिर्फ इसलिए नहीं कि वो कराहत महसूस करते हैं, वो एक मजहबी अकीदे की वजह से जानवर नहीं खाते हैं, तो वहां पर जान जो अल्लाह ने हलाल जानदार हमारे लिए पैदा किए हैं, बकरा है, बड़े का गोश्त है, मुर्गी है, मछलियां हैं, इवन अंडा है, अगर आप ये सोच करके खाएं कि मैं ये एक तरह से अहले कुफ्र की उन लोगों की मुखालफत है जो अल्लाह ताला के हराम को हलाल करते हैं, है ना। देखो हराम को हलाल करने का एक तरीका, हलाल को हराम करने का एक तरीका ये भी है, जैसे मैंने बताया मुशरिकीन के जमाने में कुछ लोग हलाल को हराम किए हुए थे, तो ऐसे ही अल्लाह ताला के हलाल को हराम करने का एक तरीका ये भी है जो नॉनवेज वालों ने किया हुआ है। भाई आदमी अपनी पसंद से कोई चीज ना खाए एक अलग चीज है, पर अल्लाह की हलाल चीजों को नुकसान बता करके वो कहे कि ये नहीं खाना चाहिए, ये कुफ्र है, इसमें फर्क करना चाहिए। इसलिए मुसलमान कोई ठीक है उसको वो वेजिटेरियन है वो अपनी जगह पर है, पर जो वेजिटेरियन है वो इस वजह से अगर वेजिटेरियन है कि उसको लगता है नॉनवेज में नुकसान है, हाँ अलग अलग हवाले जो नॉनवेज वाले वो अलग अलग हवाले देते हैं, कभी जो है वो
आलूदगी का, फजाई आलूदगी का हवाला देते हैं, कभी वो जानवर के ऊपर रहम का हवाला देते हैं, हालांकि इन हवालों की कोई हैसियत नहीं है। लेकिन अगर कोई मुसलमान इस वजह से वेजिटेरियन है कि उसको लगता है कि वेजिटेरियन होना ये बेहतर है और नॉन वेज खाना ये कोई जुल्म है या इसका कोई नुकसान है, तो फिर ये आदमी काफिर हो जाएगा, क्योंकि उसने फिर वही काम किया कि अल्लाह ने जिस चीज को हलाल किया था उसको हराम कर लिया। तो नॉन वेज होना जो है ना हिंदुस्तान के अंदर खासतौर पे जहां लोग वेजिटेरियन होते हैं मजहबी नुक्ते नजर से होते हैं, ये कोई अगर कोई आदमी जो है वो और किसी नुक्ते नजर से हो तो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर तो बाकायदा मजहबी नुक्ते नजर से लोग वेजिटेरियन होते हैं, तो यहाँ पर तो नॉन वेज खाना ये बंदे के ईमान में इजाफे का, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस ये बता रहा हूँ कि नॉन वेज खाते हुए एहसास ये होता है कि अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि उसने हमको मुसलमान बनाया और ये पाकीज़ा चीज़ें, ये लजीज चीज़ें अल्लाह ताला ने हमारे लिए हलाल की हैं। और मैं ये सोचता हूँ कि वो जो वेजिटेरियन होते हैं वो कितना बड़ा अल्लाह ताला के हलाल के दरवाजे को अपने ऊपर बंद कर देते हैं, इतनी प्रोटीन और इतनी लज्जत से वो महरूम है, आखिरत में जो उनका अजाब है वो अपनी जगह पर, दुनिया में भी अल्लाह ताला ने अपनी इतनी बड़ी नेमत जो है वो उन पर हराम की थी। वेजिटेरियन वेजिटेरियन लोगों के पास क्या होता है खाने के लिए, आप देखिए जितने वेजिटेरियन होते हैं ना उनके अंदर कोई इब्तिकार नहीं होता, कोई उनके अंदर क्रिएटिविटी नहीं होती है, बस वो नॉन वेज वाले जो बनाते हैं उसके अंदर से नॉन वेज में नॉन को हटा करके वेज, हमने बिरयानी ईजाद की तो उन्होंने वेज बिरयानी ईजाद कर ली, हमने कबाब ईजाद की तो उन्होंने वेज कबाब ईजाद कर लिए, तो उनके अंदर कोई वो तो लज्जतों की दुनिया से महरूम है। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने हमको मुसलमान बनाया है और जानवर ऐसे पैदा किए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जिनके पैदा करने का मकसद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हमको बताया कि हमारे खाने के लिए अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं, ये जानवर हमारे खाने के लिए पैदा किए। हम बिस्मिल्लाह बोलते जब है ना, तो एक तो ये भी होता है कि अल्लाह ने जान को हलाल किया है हमारे लिए, तो हम जब तक अल्लाह का नाम ना लें ये जान हमारे लिए हलाल नहीं हो सकती। बिस्मिल्लाह बोलने का एक मकसद ये भी होता है कि भाई ये जानवर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कितनी बड़ी नेमत हमको दी है इन जानवरों की शक्ल में, इतनी बड़ी तादाद में मुर्गियां खाए जा रहे हैं हम साल खत्म नहीं हो रही हैं, बकरे खाए जा रहे हैं खत्म नहीं हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो भी अल्लाह का शुक्र भी होता है बिस्मिल्लाह, जो कि अल्लाह ताला ने हमको खान ये चीजें हमारे लिए पैदा की और हमको अल्लाह ताला ने इल्म दिया कि हम ये खा सकते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम खा रहे हैं। बहरहाल इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैता, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे लिए मुर्दार को हराम किया है, वद्दम और खून हराम किया है। खून हराम करने से मुराद क्या है, अद्दमुल मस्फूह, हर खून नहीं हराम है बल्कि कौन सा खून हराम है, अद्दमुल मस्फूह, ऐसा खून इसको अद्दमुस्साइल भी कहते हैं, अद्दमुल मस्फूह। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने दूसरी जगह पर इसकी तफसील बयान की है, अल्लाह ने फरमाया औ दमम मस्फूहा, कि मुझ पर जो चीजें अल्लाह ने वही करके बताया है कि हराम है उसमें से क्या है, दमम मस्फूहा, ऐसा खून जो मस्फूह हो, मस्फूह का मतलब होता है ऐसा खून जो बहने वाला हो, जब आप जानवर को ज़बह करते हैं उसका गला काटते हैं तो जो एक खून का धारा निकलता है ना, उस धारे में जो खून होता है वो अल्लाह ताला ने हराम किया है, उसको दमे साइल भी कहते हैं, बहने वाला खून। बाकी जाहिर सी बात है आप जानवर ज़बह करेंगे तो उसके गोश्त में, उसकी हड्डियों में, उसकी चमड़ी में, उसकी चर्बी में खून लगा हुआ होता है, वो खून आप पर हराम नहीं है। जो एक खून बह करके निकलता है ना जैसे ही आप ज़बह करते हैं, तो वो खून जो है वो हराम है, उसको आप नहीं खा सकते हैं। क्यों नहीं खा सकते हैं, वही बात पहली बात जो मैंने कही कि अल्लाह ने हराम किया इसलिए नहीं खा सकते हैं। बाकी बात जो तहकीक करने वाले उन्होंने बताया कि खून के अंदर बहुत किस्म के जरासीम होते हैं, बहुत सारी बीमारियां होती हैं, और उस जमाने में कुछ लोग खाते थे, बल्कि इस जमाने में भी ना मैंने देखा है कि बहुत सारे इलाकों में खासतौर पर जो पिछड़े तबके के लोग होते हैं ना, दलित लोग जो होते हैं, निचली जात के लोग, ये मुसलमानों में नहीं काफिरों में जो निचली जात के लोग होते हैं, वो बाकायदा मैंने देखा कि साहब ने जो खून जो है ना वो जमा करके रखा हुआ है पते थे उसके अंदर प्लेट के अंदर, तो मैंने पूछा कि ये क्यों क्या करेंगे, तो बोले वो जो दलित लोग होते हैं वो आकर के लेके जाते हैं उसको, फिर वो काट करके कलेजी की तरह नौजबिल्ला गंभीर नाथी बोलते हुए तो वो कले उसको खाते हैं नौजबिल्ला, तो ये जो बहता हुआ खून है ये अल्लाह ताला ने हराम किया है। उस जमाने में भी बाज़ लोगों ने हलाल कर लिया था, इस जमाने में भी बाज़ लोगों ने हलाल कर लिया है, पर ये बहता हुआ खून हराम है। और यहाँ पर भी वही बात है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो खून अलबत्ता है जो हमारे लिए हलाल है, कौन से दो खून वो, हाँ कलेजी और तिल्ली, बारकल्लाहु फीकुम। तो कलेजी भी क्योंकि असलन खून ही होता है पूरा का पूरा, और तिल्ली भी क्योंकि पूरा पूरा खून होता है, लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि वो खून हमारे लिए हलाल है, और वो नहीं भी होता तो दमम मस्फूहन में वैसे भी मुस्तस्ना हो जाता है कि दमम मस्फूहन जो कहा गया है ना, तो दमम मस्फूहा बहते हुए खून को कहते हैं, और कलेजी और खून जो है वो कलेजी और तिल्ली बहता हुआ खून नहीं होता है। वलहमल खिंजीर, और खिंजीर का गोश्त तुम पर हराम किया गया है, खिंजीर मारूफ जानवर है जिसको हम सुअर कहते हैं, तो उसका गोश्त, अब यहाँ पर गोश्त अल्लाह ताला ने फरमाया तो गोश्त से मुराद सिर्फ गोश्त नहीं है, गोश्त से मुराद हड्डियां भी है, गोश्त में चमड़ी भी शामिल है, पर जब भी गोश्त कहा जाता है ना तो सारी चीजें उसके उसके ताबे होती है। भैया आप जब कहा जाते हैं कि गोश्त लेने के लिए, तो इसका मतलब ये नहीं होता ना कि अगर आपने कसाई को बोला कि मुझे किलो गोश्त दो तो लाजिम है कि वो
बगैर हड्डी वाला ही देगा, वो आपसे पूछता है ना कि हड्डी वाला बगैर हड्डी वाला, क्योंकि आप मुतलक जब गोश्त बोलते हैं तो गोश्त में सब कुछ शामिल हो जाता है, इवन कलेजी, तिल्ली, फेफड़ा, गुर्दा, हाँ दिल, ये सब भी जो है ना गोश्त में शामिल हो जाता है। जब गोश्त बोलते हैं तो ये सब शामिल होता है। खालिस गोश्त को कब अलग किया जाता है, जब उसके साथ दूसरे, यानी गोश्त और तिल्ली जब आप कहेंगे ना, तब फिर गोश्त अलग हो जाएगा। लेकिन सिर्फ आप गोश्त बोल रहे हैं तो गोश्त में तिल्ली भी शामिल है, गोश्त में कलेजी भी शामिल है, गोश्त में हड्डियां भी शामिल है। तो जब गोश्त मुतलक कहा जाता है ना, तो उसमें पूरा का पूरा जानवर शामिल होता है। अब उसमें बाल और जो है वो नाखून और खुर वगैरह ये सारी चीजें, क्योंकि ये चीज खाई नहीं जाती है, असलन किसी भी जानवर को जबा किया जाता है, तो क्योंकि असल मकसद होता है उसका गोश्त खाना, इसलिए यहाँ असल जो मकसूद होता है उसका जिक्र कर दिया गया, उसके ताबे जो चीजें होती है उनका जिक्र नहीं किया गया। लेकिन बाज लोग ना बहस करते, देखो कुरान मजीद में कहाँ पर लिखा है कि हर चीज का बयान किया गया। देखो यहाँ पे कुरान में सिर्फ अल्लाह ताला ने खिंजीर के गोश्त को हराम किया है, कुरान में कहाँ लिखा है कि खिंजीर की हड्डी हराम है। तो अल्लाह के बंदो, जब गोश्त कहा जाता है तो उसमें हड्डी, उसमें चमड़ी, उसमें सारी चीजें शामिल होती हैं। और कोई लेकिन कुरान मजीद कोई रेसिपी की किताब तो नहीं है कि उसमें एक एक चीज बताई जाए। तो जब खिंजीर का गोश्त कह दिया गया तो सारा का सारा आराम हो गया। क्यों खिंजीर आराम है, यानी खिंजीर जो है वो एक तो हम पहली बात वही है कि अल्लाह ताला ने उसको हराम किया इसलिए हराम है। दूसरा आवाज उलमान हिकमत बयान की कि खिंजीर खबीस जानवर है ना, इंसान के फजलात खाता है वो, तो वो इस वजह से वो हराम है कि वो एक इंसान की फितरत और तबीयत जो है वो ऐसे जानवर को खाने से इबा करती है, यानी जानवर ऐसा खाता है। अब कहीं पर किसी ने फार्मिंग की हो और वहां ना खाता हो खिंजीर, तो भी खिंजीर की फितरत ये कि वो खाता है। और फिर जो तिब्बी जो तिब के और मेडिकल साइंस के माहिरीन है वो अलग अलग तरह की बीमारियां बताती खिंजीर के अंदर है। अब भाई आप हमको भी नहीं पता कि बीमारियां सिर्फ इतनी है या इसके अलावा भी कोई बीमारी है, यही नुकसान है, इसके अलावा कोई और नुकसान है, भाई हम तो इसलिए नहीं खाते क्योंकि अल्लाह ताला ने इसको हराम किया है। हाँ, अब बाज लोग बोलते हैं खिंजीर का नाम नहीं ले सकते, नमाज नहीं जालिज नहीं कबूल होती, तो ऐसी कोई बात नहीं। कुरान मजीद में खिंजीर का नाम आया, बल्कि कुरान मजीद में जहाँ खिंजीर लफ्ज आया है वहां आपको हर हर्फ पे एक नेकी मिलेगी। खा पढ़ने पर 10 नेकियां, नून पढ़ने पर 10 नेकियां, जा पढ़ने पर 10 नेकियां। तो यहाँ पर कुरान मजीद में जब आप पढ़ेंगे अल खिंजीर तो बजाय गुनाह मिलने के आपको सवाब मिलेगा। तो ऐसा नहीं कि खिंजीर का नाम जबान से नहीं ले सकते। अलबत्त आप सोचें कि जब नाम लेने से तबीयत जो है वो एक कराहत महसूस करती है तो इंसान उसको खा कैसे सकता है। वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, अब ये चौथी चीज बयान हुई कि मा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, उहिल्ला जिस पर नाम लिया गया हो गैरुल्लाह का। उहिल्ला असल में ये इहलाल से बना है, इहलाल का मतलब होता है रफ़ उस सौत, अहल्ला युहिल्लो, इहलाल का मतलब क्या होता है, आवाज को बुलंद करना, आवाज को बुलंद करना। आप देखते हैं ना इसे तहलिया कहा जाता है ना, जब आप लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ते हैं तेज आवाज में पढ़ते हैं ना, तो उसको तहलिया कहा जाता है। तो इहलाल का मतलब होता है आवाज को बुलंद करना। तो जिस पर गैरुल्लाह की नाम लेकर के, नाम बुलंद करके उसको जबा किया गया हो वो भी हमारे लिए हलाल नहीं है। जैसे कोई बिस्मिल मसीह, मसीह के नाम से, या बिस्मी मोहम्मद, मोहम्मद के नाम से, या बिस्मी जिब्रील, जिब्रील के नाम से मैं उसको जबा करता हूँ, या बिस्मिल लात, लात के नाम से उसको जबा करता हूँ, तो ऐसे जानवर भी हमारे लिए हलाल नहीं है। अब मा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, ये अलग अलग तरीकों का होता है। पहला तो वो होता है कि जिसमें सिर्फ गैरुल्लाह का नाम लिया गया हो, जैसे हज़रत जिब्राइल का नाम लिया गया हो, मोहम्मद का नाम लिया गया हो, तो ऐसा ज़बीहा कुरान की नस से हराम है। दूसरा ऐसा है कि जिसमें अल्लाह के साथ गैरुल्लाह का नाम लिया गया, जैसे कोई बिस्मिल्लाह व इस्मी मोहम्मद, तो भी ये हराम है क्योंकि अल्लाह के साथ गैरुल्लाह का नाम ले लिया। खालिस अल्लाह गैरुल्लाह का नाम लिया जाए तो भी हराम है, अल्लाह के साथ गैरुल्लाह का नाम ले लिया जाए तो भी हराम है। तीसरा ये है कि नाम तो अल्लाह का लिया गया लेकिन किसी गैरुल्लाह की ताजीम और उसकी इबादत में ज़बह किया गया, कि फला बाबा को खुश करने के लिए ज़बह किया गया, उनकी बरसी के दिन ज़बह किया गया, उनके उर्स के दिन ज़बह किया गया, इसलिए ज़बह किया गया कि वो नाराज ना हो जाए, उनके मज़ार पे जाकर के ज़बह किया गया है, नाम अल्लाह का लिया गया है। लेकिन क्योंकि उससे तकर्रुब गैरुल्लाह का मुराद है, तो ऐसा जानवर भी अल्लाह ताला के गैर मा उहिल्ला लिगैरिल्लाह भी के हुक्म में आएगा। हाँ, मा उहिल्ला भी लिगैरिल्लाह के हुक्म में आएगा कि गरचे वो, जैसे यानी हमारी शरीयत में तो इतनी पाबंदियां हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने कहा, एक सहाबी ने पूछा था ना, वो हदीस मुझे अच्छे से याद नहीं आ रही है, कि उन्होंने एक नजर मांगी थी कि वो फला मकाम पर जो है वो ज़बह करेंगे अपने जानवर को, तो अल्लाह के नबी ने पूछा क्या उसमें कोई बुतों में से कोई बुत था वहां पर, या मुशरिकीन की ईदों में से कोई ईद वहां होती थी, तो कहा गया नहीं, तो अल्लाह ने फरमाया फिर अपनी नजर पूरी करो। तालिबन वो बवाना की मकाम पर सहाबी ने पूछा था कि बवाना की मकाम पर मैं जानवर सहाबी जबा करने आता, जाहिर गैरुल्लाह के नाम से तो नहीं जबा करेंगे ना, बिस्मिल्लाह ही बोल करके जबा करेंगे, फिर भी अल्लाह रब्बुल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी ताकीद की कि अल्लाह के नाम पर भी जबा करना है तो क्या है,
अल्लाह के नाम पर भी ज़बह करते हुए हमको इस बात का लिहाज करना है कि गैरुल्लाह का तकर्रुब या गैरुल्लाह के किसी मुनासिबत से, कि जैसे कोई आदमी कोई उसका शिरकिया मुनासिबत हो और कोई उसका त्यौहार हो तो उसमें अपने वो अपने माबूद को खुश करने के लिए ज़बह कर रहा है, या किस खास मकाम पर जा करके ज़बह कर रहा है। उस खास मकाम पर तो लोग जाते ही इस वजह से हैं कि जो है वो ज़बह किया, अपने अपने माबूदों को खुश किया जाए। तो अगर कोई इस मुनासिबत से भी ज़बह करे तो भी वो हमारे लिए हलाल नहीं है। और इसी तरह से चौथी किस्म हो गई, पहली किस्म क्या थी कि गैरुल्लाह का फ़कत नाम लिया हो, अल्लाह के साथ गैरुल्लाह का नाम लिया। दूसरी किस्म, तीसरी किस्म, अल्लाह का नाम लिया हो लेकिन तकर्रुब की नीयत हो गैरुल्लाह की। और चौथी किस्म यह है कि किसी का भी नाम ना लिया हो, ना अल्लाह का नाम लिया ना किसी गैरुल्लाह का नाम लिया। तो अल्लाह फरमाया वला ताकुलू मिम्मा लम यज़कुर इस्मल्लाहि अलैहि, वो जानवर मत खाओ जिस पर अल्लाह के नाम का जिक्र ना किया गया हो। तो अगर किसी का भी नाम जिक्र नहीं किया गया तो भी वो जानवर जो है वो हमारे लिए हराम है। तो ये चार अकसाम इसमें शामिल होते हैं, चारों किस्मों में से कोई भी किस्म का जानवर हो तो वो हराम हो जाता है। पांचवी किस्म क्या बची, जिसपे सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का नाम लिया गया हो, तो सिर्फ अल्लाह का नाम लिया गया है तो वो हलाल है, वरना ना सिर्फ ये जानवर हराम है बल्कि ये जो गैरुल्लाह के नाम पर जानवर ज़बह किया जाता है ये नापाक भी है। सिर्फ हराम नहीं, जैसा मैंने बताया ना कि ये चीज़ें नापाक भी हैं, और वो फिर जो है ना आप वो जगह पर जिस जगह पर रहेगा उस जगह को भी पाक करना पड़ेगा बल्कि जो है। तो हाँ, तो इसमें एक हमको शिर्क की कबाहत भी समझ में आती है। शिर्क इतनी खतरनाक चीज़ है कि जानवर के साथ भी अगर शिर्क का एक अकीदा जुड़ गया तो वो शिर्क जो है जानवर को भी नापाक कर देता है। एक हलाल जानवर को हराम कर देता है, एक पाक जानवर को, यानी और कुछ नहीं आया ना उसके अंदर, इजाफी कोई चीज़ नहीं आई, बस ये हुआ कि गैरुल्लाह का नाम ले लिया गया या अल्लाह का नाम नहीं लिया गया। तो शिर्क इतना खतरनाक चीज़ है कि वो एक पाक चीज को भी नापाक कर देता है, आयान में भी असर अंदाज होता है, वो चीजों पर भी असर अंदाज होता है। तो ये चार चीजें अल्लाह ताला ने बताई जो हम पर हराम है। कौन कौन सी? मुर्दार, जिसकी तफसील आपने देख ली, खून, बहता हुआ खून, लामल खिंजीर यानी पूरा का पूरा खिंजीर, वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, और जिसको गैरुल्लाह के लिए ज़बह किया गया, फमन इस्तुर गैरा बागिन वला आदिन फला इस्म अलैहि। अब अगर कोई मजबूर हो जाए, फमन इस्तुर, अगर कोई आदमी जो है वो मजबूर कर दिया जाए, मजबूरी के अलग अलग सूरतें हो सकती हैं, कोई आदमी किसी काफिर मुल्क में जाकर के जो है ना वो काफिरों के हाथ में कैद हो गया है, अब उसको मजबूरी में अब कुछ खाना ही नहीं दिया जा रहा, और जो खाना आ रहा है वो इनमें से कोई एक है, उसको पानी नहीं दिया जा रहा, शराब ही दी जा रही है, मजबूर कर दिया गया है, सफर में है और उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं बचा, उसका जानवर एक है वो मुर्दार हो चुका है, कहीं जजीरे पे जाकर के फंस गया है, उसको वहां पर कोई हलाल चीज नहीं मिल रही है। हाँ, इस्तरार की बहुत सारी सूरतें हो सकती हैं। गैरा बागिन वला आदिन, इस हाल में कि ना वो बागी हो ना आदी हो। बागी और आदी की बहुत सारी तफसीर की गई है। बागी और आदी की एक वाज़े और आसान सी तफसीर यह है, बागी का मतलब होता है अत्तालिब लिअक्लिल मैता मिन गैर ज़रूरा, चाहत करने वाला ना हो। बागी का मतलब है कि वो चाहता नहीं ये खाना, कराहत के साथ खा ले, कोई मुर्दार उसको मिल गया, अब उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं बचा, तो चाहत, अब ये नहीं कि अभी अब हलाल हो गया तो अब चलो खूब लज्जत से उसको खूब पका करके मसाला डाल करके बिरयानी बना करके खाना है, नहीं, मजबूरी है अब खाने के लिए लावा अगर जान बचाना, इस्तुर्रा का मतलब होता है, इसलिए इस्तरार जो है ना जरूरत जो है वो जरर से बनता है ना, जरर, जरूरा जिसको उल्मा कहते हैं, जरर यानी ऐसी चीज की अगर वो नहीं खाएंगे तो हमको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, मर जाएंगे। हाँ, तो अब अपनी जान बचाने के लिए खा सकता है वो, पर कैसे? बागी हो, यानी तालिब नहीं है, उसकी चाहत नहीं है खाने की, कराहत के साथ खा रहा है, बगावत करके नहीं खा रहा कि अरे अब तो हलाल हो गया अब तो मैं खाते ही जाऊं, मजा लेकर के नहीं खा रहा है, बल्कि क्या है, बगैर तलब के खा रहा है, मजबूरी में खा रहा है, उसने तलब नहीं किया, अब यही उसके पास एक यही ऑप्शन बचा है खाने का। तो पहली बात, बागी नहीं होना चाहिए, नहीं, चाहत उसकी नहीं होनी चाहिए खाने की, मजबूरी में वो खाए। आदीन और मुतजावज नहीं, आदी उदवान कहते हैं हद के तजावज करने को, लाइन क्रॉस करने को कहते हैं उदवान। तो आदी का मतलब होता है कि बस इतना खा ले जितने से उसकी जान बच जाए, उससे ज्यादा ना खाए, मतलब ना मरने जा रहा है तो इतना खा ले कि बस जब तक के उसको हलाल खाने का इम्कान नहीं है तब तक के लिए उसकी जान बची रह जाए। तो बागिन, अल्लाह ताला ने तीन शर्तें बयान फरमाई। पहला क्या है कि ये सारी चीजें असलन तो हराम है लेकिन कब हलाल हो जाती हैं? पहला, जब जरूरा हो। जरूरा का मतलब उसके उसकी जान पर बनाई है और एकदम मरने जा रहा है, अगर नहीं खाएगा अब मजबूर हो गया है वो। दूसरा क्या, कि वो तालिब ना हो उसका, चाहत से नहीं खा रहा, तलब करके नहीं खा रहा, अब मजबूर है कि इसके अलावा खा नहीं सकता तो कराहत से खा रहा है। तीसरा क्या है, इतना ही खाए जितना उसकी जरूरत को दूर करने वाली हो, यानी जो उसकी जरूरत है, जो उसकी मजबूरी है उसे खत्म हो जाए, इतना खा करके खत्म हो जाएगी,
तो इन तीन शर्तों पर अल्लाह ने इजाजत दी है। हमारे दिन में फ्लेक्सिबिलिटी बहुत है, अल्लाह ताला बहुत रहम करने वाले अपने बंदों पर, तो इतनी गुंजाइश रखी है कि अगर ऐसी कोई मजबूरी हो जाए तो तुम इन शर्तों के साथ खा सकते हो। अगर फमन इस्तुर्रा गैर बागिन वला आदी, तो जो आदमी मजबूर कर दिया जाए हालांकि वो बागी ना हो, तलब करने वाला ना हो, आदी ना हो, यानी हद से तजावुज करने वाला ना हो, फला इस्मा अलैही, तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। ला इस्मा जो है, ला नफी जिन्स के लिए आता है, तो उस पर कोई गुनाह नहीं, यानी उसको फिर डरना नहीं चाहिए कि वो तो मजबूरी में उसने किया है, तो उसको ऐसा नहीं कि थोड़ा सा गुनाह मिलेगा, कुछ भी गुनाह उसको नहीं मिलेगा। इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला गफूर और रहीम है। देखिए, मैंने इससे पहले भी गालिबन ये बात कही है कि मुख्तलिफ तरह की मजामीन आयतों में बयान होते हैं, और उन आयतों का इख्तिताम जो है वो अल्लाह ताला की सिफात पर होता है कि अल्लाह गफूर है, अल्लाह रहीम है। इससे हमको पता चलता है कि अल्लाह ताला की सिफात को जानना कितना अहम है। हाँ, कभी ऐसा होता है कोई फिकही मसला बयान हो रहा है, उसमें भी अल्लाह ताला की सिफत बयान होती है। कभी अकीदे का कोई मामला बयान होता है, उसमें भी अल्लाह की सिफत बयान होती है। कभी अखलाकी कोई हुकूमत होता है, उसमें भी अल्लाह की सिफत बयान होती है। तो अल्लाह ताला की सिफतों को जानना बहुत अहम है, क्योंकि ये कुरान मजीद में कोई मौजू हो, बहरहाल अल्लाह ताला की सिफात उसके अंदर आती है। और एक बात आप ये देखें कि अल्लाह ताला की जो सिफात आती है आयतों के आखिर में, वो ऐसे अलल टप नहीं आ जाती है, कोई भी सिफत कहीं पर भी आ गई, नहीं। उन सिफतों का अल्लाह ताला ने जो मजमून में आयत में जो मजमून बयान किया है, उस मजमून के साथ गहरा ताल्लुक होता है ना। जैसे ऐसे ही नहीं आता ना कोई भी आयत, अल्लाह ताला कोई भी नाम कहीं पर भी रख दिया। जो नाम आते हैं उन नामों का, अल्लाह ताला की सिफतों का, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मजमून में आयत, यानी अभी मजमून में बात क्या चल रही है कि एक आदमी ने मजबूर होकर के कोई ऐसी चीज खा ली है जिसको अल्लाह ने हराम किया था, तो फरमाया जा रहा है कि तुमको गुनाह नहीं मिलेगा। क्यों गुनाह नहीं मिलेगा? क्योंकि अल्लाह गफूर है, अल्लाह मगफिरत करने वाला है, अल्लाह रहीम है। रहमत से क्या ताल्लुक है कि अल्लाह ने इन चीजों को हराम किया है, लेकिन अल्लाह ताला इतना रहीम है कि अपना बंदा मजबूर हो जाए तो अल्लाह वो चीजें उसके लिए हलाल कर देता है। इससे ना एक बात हमको बहुत अहम ये पता चलती है कि कुरान मजीद में जो अल्लाह ताला के नाम होते हैं, वो सिर्फ नाम नहीं होते, वो नाम होने के साथ साथ सिफत भी होते हैं। वो नाम होने के साथ साथ अल्लाह की सिफत पे भी दलालत करते हैं। जैसे दुनिया में बहुत सारे लोग होते हैं ना, उनका नाम सिर्फ उनकी जात पे दलालत करता है, उनकी किसी क्वालिटी पे दलालत नहीं करता। मसलन जब आप किसी बंदे का नाम जो है वो, किसी बंदे का नाम जो है वो शरीफ है, तो आप बोले शरीफ भाई आए, तो आपका मकसद क्या होता है? उसका तज़किया करना मकसद होता है कि आप उसकी तारीफ करने की वो शरीफ है, या महज ये लफ्ज उसकी जात पे दलालत करता है तो आप उसकी जात मुराद लेते हैं, उसकी क्वालिटी भी मुराद लेते हैं उसको शरीफ बोल करके, या उसकी जात मुराद ले रहे होते हैं, शरीफ जात। बताइए, जवाब दीजिए। अगर आप कहें शरीफ, हाँ, या किसी औरत का नाम शरीफुन निसा है, तो आप कहें शरीफुन निसा बाजी आ गई, तो अब वो शरीफुन निसा बोल करके महज आप उसकी जात मुराद लेते हैं या उसकी सिफत भी मुराद लेते हैं? हाँ, सिर्फ उसकी जात मुराद देते हैं ना, लेकिन अल्लाह ताला का मामला ऐसा नहीं है। इसलिए उल्मा कहते हैं अस्माउल्लाह ताला आलामुन व औसाफ। ये बहुत अहम कायदा है कि अल्लाह ताला के जो अस्मा हैं वो आलाम भी होते हैं और औसाफ भी होते हैं। आलाम यानी वो अल्लाह ताला के नेम्स भी होते हैं जो अल्लाह की जात पे दलालत करते हैं, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफात भी होते हैं, यानी अल्लाह ताला की एट्रीब्यूट्स, अल्लाह ताला की क्वालिटीज भी होती हैं जो अल्लाह ताला की अस्माउल्लाह ताला आलामुन व औसाफ। अल्लाह ताला के अस्मा यानी अल्लाह ताला के जो नाम है वो आलाम यानी अलम भी होते हैं, अल्लाह ताला की जात पे दलालत करने वाले, और अल्लाह ताला का वस भी होते हैं। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक गुमराह फिरका मुतजिला जिसको कहते हैं, और उनके साथ बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं अल्लाह ताला के नाम आलाम तो हैं, यानी अल्लाह की जात पे तो दलालत करते हैं, पर अल्लाह के वस का इनकार करते हैं कि अल्लाह ताला की सिफत नहीं है। वो कहते हैं अल्लाह ताला अलीम है बगैर इल्म के, इल्म का इनकार करते हैं, कहते हैं अल्लाह अलीम है लेकिन इल्म नहीं है, अल्लाह समी है बगैर समा के, अल्लाह बसीर है बगैर बसर के, अल्लाह के सिफात का इनकार करते हैं। पर अल्लाह ताला के अस्मा, आप ये जब देख रहे हैं ना, अगर इन लफ्जों का कोई माना नहीं होता तो यहाँ पर इनको लाने का कोई मतलब ही नहीं था। अगर गफूर का मतलब कुछ है ही नहीं तो यहाँ पे कहार और जब्बार भी अल्लाह ला सकता था, पर यहाँ पे गुनाह ना देने की बात चल रही है, इस पर अल्लाह गफूर कह रहा है। यहाँ पर हराम चीजों को हलाल करने की बात चल रही है, रहीम कह रहा है। तो अगर इन नामों से माना मुराद ना हो, या अल्लाह की सिफत पे दलालत नहीं कर रहे, तो यहाँ इस आयत के पस मंजर में इसको लाने की जरूरत ही नहीं थी। इस आयत के पस मंजर में लाया ही इसीलिए गया कि इससे हमको समझ में आ रहा है कि अल्लाह ताला के नाम अस्मा होने के साथ साथ अल्लाह ताला के औसाफ पर भी दलालत करते हैं। अब गफूर अल्लाह ताला का एक नाम आया, अल्लाह ताला के प्यारे नामों में से एक नाम है गफूर है। गफूर या तो आप सिफत मुबालगा समझे, इसको सिगह मुबालगा है,
मुबालगा यानी जिसमें मुबालगा यानी बहुत ओवर अल्लाह ताला की जो, अब इन मुबालगा को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, जिसमें बहुत मुबालगा किया गया, बहुत बहुत ज्यादा मगफिरत करने वाला। हाँ, गफूर का एक मतलब क्या है, सबसे ज्यादा बहुत ज्यादा मगफिरत करने वाला। तो अब अल्लाह ताला बहुत ज्यादा किस एतबार से मगफिरत करने वाला है, दो एतबार से। पहला तो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत ज्यादा गुनाहों को माफ करता है, बंदा पूरी जिंदगी भी गुनाह करता रहे और फिर बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा करे। हाँ एग्जैक्ट क्या पढ़ने में नहीं आ रहा है मुझको। बहरहाल मुबालगा का मतलब आप लोग समझ गए ना, कि बहुत ज्यादा जरूर, बहुत ही ज्यादा। तो अल्लाह ताला बहुत ज्यादा मगफिरत करने वाला है, मतलब कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत कसरत से बंदों की गुनाह को माफ करता है, हत्ता कि एक बंदा पूरी जिंदगी उसने गुनाहों में डुबा दी है और एक बार सच्चे दिल से अल्लाह से मगफिरत तलब करता है, अल्लाह उसको माफ फरमा देता है। एक बार सच्चे दिल से तौबा करता है, अल्लाह माफ फरमा देता है। तो अल्लाह बहुत ज्यादा मगफिरत करने वाला है, इस एतबार से कि अल्लाह ताला बहुत ज्यादा गुनाह को माफ करता है, और अल्लाह बहुत ज्यादा मगफिरत करने वाला है इस एतबार से भी कि अल्लाह ताला बहुत ज्यादा लोगों को माफ करता है। यानी ऐसा नहीं कि कम लोग हैं जिनको अल्लाह ने माफ किया है, बहुत सारे लोगों को अल्लाह, जितने भी गुनहगार, पूरी दुनिया भी अगर गुनाह करे और सच्चे दिल से तौबा करे, अल्लाह ताला पूरी दुनिया को भी माफ कर देता है। तो उलमा ने कहा है कि ये जो कसरत है मगफिरत में, ये फेल में भी है और महल में भी है, यानी बहुत ज्यादा गुनाहों को माफ करता है और बहुत ज्यादा गुनहगारों को भी माफ फरमाता है। तो अगर इसमें आप मुबालगा, या इसको आप सिफत भी समझ सकते हैं, ये सिफत मुशब्बा है, तो इसमें गफूर का मतलब होता है मगफिरत करने वाला, और गफर का मतलब होता है अस्सतरु माल बकाया। यानी गफर का जो लफ्ज आता है उसका, उसमें दो चीजें पाई जाती हैं, एक छुपाना और एक हिफाजत करना, एक छुपाना और एक हिफाजत करना। वकाया का मतलब होता है प्रोटेक्शन। तो अल्लाह ताला गुनाहों को छुपाता भी है, गफर में दोनों माना पाए जाते हैं, एक तो अल्लाह ताला गुनाहों को छुपाता भी है और दूसरा ये कि उन गुनाहों के अजाब से, उन गुनाहों की सजा से बंदे को प्रोटेक्ट भी करता है। हाँ यानी दुनिया में ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फजल है ना, कि अल्लाह ताला दुनिया में हमारे गुनाहों पे पर्दा डाल करके रखता है। हदीस, एक बड़ी प्यारी हदीस है कि कयामत के दिन अल्लाह ताला अपने बंदे को करीब करेगा अपने, और बंदे से पूछेगा कि अच्छा बताओ तुमने फला गुना किया था ना, तो कहेगा हाँ, और फला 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 सारे गुना उसको याद दिलाएगा। तो बंदा सोचेगा अब मैं गया, अल्लाह ताला तो सारे गुना मेरे याद दिला रहा है, मुझको सारी गुना अल्लाह के हुजूर में तस्लीम कर लेगा। तो अल्लाह फरमाएगा कद सतरतुहा अलैक फिद दुनिया वा अना अग़फिरुहा लक अल्यौम, कि जो तुमने इतने इतने गुनाह किए थे दुनिया में, तो मैंने इस पे पर्दा डाल करके रखा था, आज मैं इन गुनाहों को माफ भी कर देता हूँ। यानी दुनिया में अल्लाह ने ये रहम किया कि पर्दा डाल करके रखा, और आखिरत में ये रहम किया कि उसकी सजा अल्लाह ताला नहीं देगा। तो दोनों चीजें हैं मगफिरत में, दोनों चीजें आती हैं, एक अल्लाह ताला गुनाहों को छुपाता भी है, और ये बहुत बड़ी रहमत है। अगर हमारे हम में कोई आदमी ऐसा नहीं जो फरिश्ता हो, हर इंसान से छोटे बड़े गुनाह होते हैं, हमारे गुनाह अगर हमारे चेहरे पर लिख दिए जाए तो हम किसी को अपना चेहरा दिखाने के लायक ना बचे। ये अल्लाह की बड़ी रहमत है कि अल्लाह ताला ने सतर पोशी की हुई है, अल्लाह ताला ने गुनाहों को छुपाया हुआ है, ये भी एक मगफिरत है। जब हम अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करते हैं ना कि अल्लाह ताला हमको मगफिरत फरमा दे, तो इस्तिग़फ़ार में एक बात ये भी शामिल होती है कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को छुपा करके रख, हमको जलील मत कर देना। वरना आप देखें दुनिया में कितने बड़ी इज्जत वाले लोग, जब उनका गुनाह अवाम में आता है फिर वो जिंदगी, क्योंकि अल्लाह ताला तो गुनाहों को माफ कर देता है ना, बड़ा से बड़ा गुनाह अल्लाह के हुजूर में जब जाते हैं अल्लाह ताला माफ फरमा देता है, फिर अल्लाह ताला बिल्कुल मिटा देता है, बल्कि उसको नेकियों से तब्दील कर देता है। दुनिया गुनाह माफ नहीं करती। किसी आदमी ने अगर कत्ल हो गया हो ना, वो चाहे नेक नमाजी परहेजगार हाजी तहज्जुद गुजार भी बन जाए, लोग ये नहीं भूलते कि वो कातिल है। किसी से जिना सरजद हो जाए, लोग जिंदगी भर उसको याद रखते हैं, गरचे अल्लाह ने उसको माफ कर दिया हो, लेकिन उस पर एक ठप्पा लग जाता है जानी का। और दुनिया हमारे हक में किसी ने ज्यादती की, जबान से बोल दी कि हमने माफ कर दिया, पर दिल में एक जरा सा मैल हमेशा बाकी रह जाता है, नहीं उसको हम भूल पाते बाज मरतबा। हाँ ये अल्लाह ही की रहमत है कि अल्लाह बड़ा से बड़ा गुना ऐसा माफ फरमा देता है ना, कि एकदम भुला देना जिसको हम कहते हैं, कि वो बिल्कुल मिटा दिया गया, उसका कोई असर बाकी नहीं रहता, बल्कि बाज मरतबा अल्लाह उसको नेकियों से तब्दील कर देता है। ये मगफिरत अल्लाह ताला ही का एक खासा है, ऐसा दुनिया में कोई माफ नहीं कर पाता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन है, लेकिन हम जब वाशी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर में आया, और हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला को कैसे उसने कत्ल किया था, जब वो बयान करने लगा, अल्लाह के नबी से हम बेतहाशा रोने लगे, आंख से आंसू बहने लगे। अल्लाह के रसूल रहमतुल्लिल आलमीन ने इसके बावजूद क्या कहा, कि अगर हो सके तो अपना चेहरा मेरे सामने नहीं लाना। रहमतुल्लिल आलमीन ने, लेकिन बशरियत के तकाजों से बाहर नहीं आ सकते थे ना, लेकिन अल्लाह ताला का आप सोचिए, अल्लाह ने तो माफ फरमा दिया। अल्लाह ने बड़े बड़े गुनाह, यानी जिंदगी भर बंदे ने गुनाह किया, और फिर वो जो है 99 कत्ल करके फिर एक कत्ल और कर दिया, और सिर्फ इतना हुआ कि बस नेक लोगों की तरफ जा रहा था, दिल में उसके निदामत थी,
और एक थोड़ा सा एक फासला उसने लंबा तय कर दिया, अल्लाह ने उस पर उसकी मगफरत कर दी। अल्लाह के जैसा बख्शने वाला कोई नहीं है। बास मरतबा जो है ना अल्लाह ताला का तारुफ हम एकदम जलाली तरह से करते हैं, और अल्लाह के रसूल का तारुफ ऐसा रहमत वाला करने, लोगों को लगता है अल्लाह के रसूल अल्लाह से ज्यादा रहम करने वाले। बाज लोगों को मैंने देखा है, बाज खतीबों को, बाज कलमकारों को, कि वो ऐसा दिखाते जैसे अल्लाह तो बहुत जलाली है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत शफीक और रहीम है। ऐसी बात, अल्लाह की शफकत, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की मगफिरत को दुनिया का कोई बंदा पहुंच ही नहीं सकता है, उस दर्जे पे कोई जा ही नहीं सकता है। अब आप ये सोचेगी उस दर्जे का रब भी अगर शिर्क को माफ नहीं कर रहा तो शिर्क कितना बड़ा गुनाह है। तौबा तो अल्लाह कबूल कर लेता है, लेकिन बगैर तौबा के अगर बंदा मर गया तो अल्लाह ताला उसके शिर्क को माफ नहीं करेगा। तो आप समझ सकते हैं शिर्क कितना बड़ा गुनाह है, अल्लाह की कितनी बड़ी नाराजगी है कि अल्लाह ताला जो गफूर रहीम है वो भी बगैर तौबा के शिर्क माफ नहीं करता। मुश्रिक अगर मर गया तो फिर उसको अल्लाह ताला ने हमेशा में जहन्नम में डाल करके रखना है। बहरहाल तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो ने बताया अल्लाह ताला गफूर है, और गफूर होने के साथ साथ अल्लाह ताला रहीम है। रहीम और रहमान में फ़र्क है, उलमा ने उसके बहुत सारे फ़र्क बयान फरमाए हैं। रहीम जो है, रहीम रहमान वो अल्लाह ताला की सिफत रहमत है, उसकी ज़ाती रहमत है, और रहीम अल्लाह ताला का सिफत फ़ेल है कि अल्लाह ताला रहम करने वाला है, अपने बंदों पर रहम करता है। तो क्योंकि वो रहम करता है तो हमको उससे रहम मांगना चाहिए, क्योंकि वो मगफरत करता है तो हमको उससे मगफरत तलब करनी चाहिए। अल्लाह ताला के वो सिफात, अभी भी एक अकीदे की बहस आती कि अल्लाह ताला की सिफत ज़ाती और एक होती है अल्लाह ताला की सिफत फ़ेली। तो जो अल्लाह ताला की सिफत फ़ेली होती है उसके कुछ अहकाम होते हैं हमसे जिनका ताल्लुक है। तो अल्लाह ने गफूर कहा है तो इसका मतलब अल्लाह चाहता है कि बंदे उससे मगफरत तलब करें। अल्लाह ने अपने आप को रहीम कहा है तो अल्लाह ताला चाहता है कि बंदे उस पर रहम, बंदे जो है उससे रहम तलब करें। तो ये हराम चीज़ों से मुतालिक एक बात बताई अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। आगे बढ़ते हैं दूसरी आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, अच्छा इससे एक बड़ा अहम कायदा भी उलमा ने मुस्तंबत किया कि यहाँ पे गर्चे चार चीज़ों के बारे में कहा गया कि वो तुम्हारे लिए हलाल होती हैं, लेकिन इससे एक उसूल हमको शरीयत का मिलता है और उसको उलमा यूं बयान फरमाते हैं, अज़रूरात तुबीहुल महज़ूरात। ज़रूरत जो है वो हराम चीज़ों को हलाल कर देती है। महज़ूर यानी जो चीज़ें मना थी पर ज़रूरत की वजह से वो हलाल हो जाती हैं। और इस कायदे, इस आयत से हमने ये कायदा निकाला है उलमा ने, मुफस्सिरीन ने, मुहद्दिसीन ने, ये कायदा कि ज़रूरत वो महज़ूरात को मुबाह कर देती है, वो कायदा इस आयत से निकाला है। अलबत्ता उसके लिए दो शर्तें की हैं। पहला क्या है कि वाकईतन वो चीज़ ज़रूरत हो, यानी उसके बगैर आपको नुकसान पहुंच रहा हो। हाँ, ये ज़रूरत होनी चाहिए। अब बहुत सारे लोग जो है ना वो क्या है, होम लोन उठा रहे हैं। क्यों उठा रहे हैं? अरे भाई घर ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है? क्या आप घर का सूद के सूद पर कर्ज लेकर अगर घर ना लें तो क्या आपके पास रहने के लिए घर नहीं बचता है? हाँ, क्या आप किराए पर नहीं रह सकते? आधी आबादी मुंबई की किराए पर रह रही है, आप क्यों नहीं किराए पर रह सकते? कौन सी ऐसी मजबूरी कि आप किराए पर नहीं रह सकते? ज़रूरत है, इसको ज़रूरत नहीं कहा जाता। ये सब ख्वाहिशात हैं, तमन्नाएं। अल्लाह के हलाल को हराम कर देते हैं लोग तमन्नाओं से। ज़रूरत का मतलब होता है ऐसी ज़रूरत जिसके बगैर आप चारे कार नहीं है, आप मर जाएंगे, मौत आ जाएगी आपको। हाँ, अभी होम लोन उठा रहे हैं, एजुकेशनल लोन ले रहे हैं, क्यों? अमेरिका में पढ़ने जाना है। अगर आप अमेरिका में नहीं पढ़ने जाएंगे तो क्या आपको मौत आ जाएगी? हाँ, इसको ज़रूरत नहीं कहते हैं। हाजत और ज़रूरत दो अलग अलग चीज़ें होती हैं। उलमा ने कहा ज़रूरत यानी जिससे आपको शदीद नुकसान पहुंचने का अंदेशा हो, आपकी जान जा सकती है, कोई बहुत बड़ा आपको नुकसान पहुंच सकता है जिस्मानी तौर पे, किडनी फेल हो जाएगी आपकी, कोई जो बहुत बड़ी बीमारी आ जाएगी, उसको ज़रूरत कहते हैं। हाँ, आपको जो है आला तालीम हासिल करना या इसी कोई ज़रूरत नहीं कि आप उसके लिए आप सूद को हलाल कर लें, या आपको अच्छे घर में रहना है, आपको झोपड़पट्टी में नहीं फ्लैट में रहना है, इस वजह से आप जो है वो लोन लेंगे सूद पर। ज़रूरत का मतलब होता है वो चीज़ जिसके ना होने से आपको ज़रर पहुँच सकता हो। और दूसरी शर्त यह है कि जो फिर जो चीज़ आपने मुबाह की है वाकईतन उससे वो ज़रूरत ख़त्म हो जाए आपकी, इससे वो तकलीफ़ आपकी ख़त्म हो जाए। तो ये दो शर्तों के साथ हर हराम चीज़ जो है ना वो हलाल हो जाती है। जब बंदा मजबूर हो तो इन दो शर्तों के साथ वो उसके लिए हलाल हो जाती है। आगे अल्लाह ने फरमाया, इन अल्लज़ीन यक्तुमून मा अनज़लल्लाहु मिनल किताबी व यश्तरून बिही समनन क़लीला उलाइका मा याकुलून फी बुतूनिहिम इल्लान्नार व ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामति व ला युज़क्कीहिम व लहुम अज़ाबुन अलीम। 11:50 हो चुका है। ये आयत असल में अहम है और इसमें गुफ्तगु की बहुत सारी बातें हैं। तो मेरे ख्याल से मैं आज का दर्स यहीं पे ख़त्म करता हूँ और इंशाल्लाह ताला अगले दर्स का आगाज़ हम 174 नंबर आयत से करेंगे। सुभान अल्लाह भी हमदी सुभान अल्लाह भी हमदी का शद वला इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।